Quando devo stare a curtire. हेलो। रीजनल डायरेक्टर टे कहूँ एबे कौन कटिबू कपड़े ही कहते हो जे বৈকুণ্ঠ স্যার, হ্যাঁ আবার স্যার স্যার কন্টিনিউ করুন স্যার। থ্যাংক ইউ স্যার, থ্যাংক ইউ ডক্টর ত্রিপাঠী। না আই এম প্রেজেন্টিং ইন্ট্রোডিউসিং আর হিউম্যান রাইটস। কোন পাপা তো কুয়ো জয়েন আজ আই হ্যাভ অলরেডি ডিসক্লেইম অল ইউ অটোড করে নি কোন অল ইউ হিউম্যান হ্যালো হ্যালো জানেন ন্যাশনাল এন্ড স্পিকার অফ দি ওয়ার্ল্ড this should be provided human rights and freedom are very essential for development of our personality. Unless there are human rights, you please note down that Harold Lasky had a remark about a state is known by the rights it maintains. Gote rashtra tara adhikara dwara hi parichay pai thae. Amara Harold Lasky jo bolechhanti grammar of politics se gote bodhiya katha koichhanti, he said that a state is known by the rights it maintains. So that is why human rights and freedom are very essential for development. Hello, sir. Tripathi sir. Tripathi sir. Sir, go ahead, sir. Sir, is audible, sir? Yes, yes. You are very much audible. I don't know whether sir, I am now, audible to all of you. Sir, now you are moderate discriminator. Now you are very much audible to everybody. Can you yes, speak, yes. sir? Yes, yes. Sir, you speak now, sir. Yes. Okay, sir. You speak, sir. I am extremely sorry that I got disconnected due to some technical error. But anyhow, now I am connected. I am very much thankful to Dr. Panigrahi for having given some moment for interaction with the learners of CHR. It is indeed a great opportunity that we all are together in one platform, and Dr. Swami, our esteemed counselor, is also very much there. And friends, just I was telling you that we are passing through a very difficult time, and everybody is locked at home. So maybe this is one of the platform which can be put to use. And we thought that all the classes should begin, and many classes are going on as such, not only CHR. And these classes will continue till the lockdown period is over. And our learners, those who are listening to me, they will definitely agree with me that it is extremely not possible to go to the study center for attending counseling classes or for depositing assignments. So till such time, please bear with us, and we'll be trying to reach out to you and providing you some sort of academic inputs through this platform only. And our officers are very much they are in this particular job, and everybody is looking after a few programs. And Dr. Panigrahi, who is the coordinator of the CHR and and CRD, CHR and CRD program, will be communicating to you, and will be giving the entire schedule to you, so that you'll be able to attend this program, staying back in your respective at your respective residences. Dr. Swai, we are very much thankful to you that you have agreed to
you have agreed to provide academic counseling through this platform. And kindly see to it that more and more number of students join and take the benefit of your academic counseling. Today only 17 participants are there. We expect more number of students in future. Maybe, you know, today is the first session, therefore very little number of students are there. Maybe another few sessions, the number will increase and we'll take the maximum benefit of this kind of interactive program, which is being organized by Indira Gandhi Open University with the active support of our academics. So, I must thank Dr. Swami and Dr. Panigrahi and all the learners, those who are participating today. I expect a very very good and fruitful interaction today with our counselor and with our academics. So once again, I extend my good wishes to all the learners who have joined in this platform. Thank you very much. Thank you, sir, for the addressing the students. So now requesting the Swami sir to continue his counseling classes. Sir, Swami sir. Thank you, Dr. Tripathi, Dr. Panigrahi. I have already described that as a human being is the most rational creature, is the best creature in the world. He should provide a certain freedoms and rights for a development of his unique personality. Unless an individual is provided a freedom and rights, it cannot enjoy his rights. He cannot develop his personality to the best possible extent. That is why Harold Lasky had remarked, a state is known by the rights it maintains. Uti rashtra tara adhikara dwara hi parichit. Please note down this. Harold Lasky had remarked, a state is known by the rights it maintains. He has also remarked that rights are those conditions of social life without which no man can be his best self. We can develop our personality best only when we are provided our rights. That is why human rights assume supreme importance in modern period, especially in 21st century. You would have learned about various concepts, the emerging concern that may be the problems of refugees. Now during lockdown period, some of our workers of Odisha are stranded on the sea in other places without their food, without their shelter. It is also comes under the banner of human rights. So human rights is very important in the 21st century. That is why I am going to introduce how human rights are very important in modern period. Our previous Secretary General Boutros Ghali had remarked that human rights is the common language of mankind, ultimate norm of all politics. Whatever may be the politics, human rights occupy its important place. For example, I have already discussed the human rights, the problem of children, the problem of women, all come under the banner of human rights. So human rights assumes importance because I have already discussed the foundations of human rights. We have to, during its evolution, we have to study about the four nations, namely Great Britain, France, United States of America, and USSR, now called Russia. Because during its long evolution, it had a very long history for its evolution in human rights. I have already remarked that in Magna Carta, which happened in 1215, the then monarch, British monarch King John, granted some civil rights to its citizens. Civil rights means right to life, right to liberty, right to freedom of speech and expressions. Even during that period in 1215, the then British monarch granted some civil rights to its citizens. It laid the foundation of human rights, and it also laid down the principle of rule of law. As you know, rule of law is extremely opposed to arbitrary rule. No rule in a democracy, no ruler cannot rule on his own wish or on the whims and fancy. He cannot rule on his own.
He has to respect the law. It laid the foundation of rule of law. The most pressing event which happened, that is the known as Glorious Revolution. That revolution happened in 1688. Please remember that the Glorious Revolution happened in 1688. It viewed that instituted a monarch, the British Parliament, which consists of all the elected representatives of its people, they became more powerful. Now, British monarchy is regarded as constitutional monarchy or limited monarchy, because the monarch has no absolute or unlimited power. So it is called constitutional monarchy or limited monarchy. British monarch has to act according to the aid and advice given by the British cabinet headed by Prime Minister. We in India also have that type of government. We call it parliamentary form of government. Because in India, the president, though he is the head of state, he has to act and according to the aid and advice given by the cabinet headed by the prime minister. This implies supremacy of people's representatives in parliamentary democracy. So that is the most important event that happened in 1688. Then there are various events. Even women in Great Britain acquired voting rights in 1929. These are various evolutions which led to the foundation of human rights. You know, French Revolution, which happened in 1789, is a momentous event in world history. All of you know that French Revolution, which happened in 1789, as I have already said, is a momentous event in world history. The slogan of French Revolution was liberty, equality, and fraternity. Liberty, equality, and fraternity. It is the trinity, liberty, equality, fraternity, slogan of French Revolution. It is equal. It laid the foundation for human rights. Now, we will describe the United States of America. United States of America was also a British colony. It is achieved independence on July 4, 1776. After achievement of independence, they prepared a constitution. The Declaration of American Declaration of Independence viewed that all men are created equal, are endowed with that rights which are inalienable means it cannot be transferred. The rights belong to you, cannot be transferred. These are inalienable human rights which came from American Declaration of American Independence. American made a constitution also that provided for a limited government. My dear learners, you must remember that when all the powers are concentrated to single individual, it is a threat to individual liberty. What Montesquieu remarked, that concentration of power is a threat to liberty. Only separation of power. So, in modern period, we find three branches of government, that is legislature, executive, and judiciary. Previously, all the powers are united with monarch. What do you know about the causes of French Revolution? The main cause of French Revolution was concentration of all power with the French monarch. Even Louis XIV remarked that I am the state. During the French Revolution, the head of Louis XVI, his head was beheaded. People caught the head of the Louis XVI because at that time in France, 95% people were denied the basic liberty. They had neither food nor minimum necessity. The basic cause of human rights is that everyone should be has a human dignity. It is a principle of democracy. Democracy believes in the principle of human dignity, human rationality, and human morality. That is why every human being is created equal. American Declaration of American Independence also viewed that. During the revolution, they also declared rights of
citizens, rights of citizens and rights of man. The objective of this is to make the people aware about human rights. After that, the most in the Soviet Russia, there was a revolution known as the Bolshevik Revolution, which happened in 1917. The leader of the revolution was Lenin. It ended the absolute Tsar rules. Nicholas II, who was ruling the USSR, it ended British rule, and it established the foundation for the first socialist state of the world. USSR means Union of Soviet Socialistic Republics. USSR is no more there. Now, because you remember that USSR disintegrated in 1991. There are various causes for its disintegration. We will not go to that. But we will know that Bolshevik Revolution is a very important event in world history. It laid the foundation for the first socialist state of the world. It is socialist state because it puts emphasis on economic equality. You all know, we all say that India is the largest democracy in the world. Why do you speak that? Because India has the mammoth electorate. We have 70 crores of Indian people who are eligible to vote. During the last 2019 general elections, we had 70 crores of eligible voters who are eligible to cast their vote during general election. It is such a massive people, such a massive organizations. It is mind-boggling for others. You may ask me that China has more people, but you all remember that China has a single party system. So people have no choice. Here the Chinese Communist Party decides everything. Decide their rulers, who will be the prime minister, who will be the president, and who will be the leaders, whom called a deputy, whom in Chinese parlance, by Chinese words, they are known as deputy. So in Chinese system, the Communist Party decides everything. People who formally approve it, they have no effective voice in the political system. So after that events, we find the two world wars. First World War in 1914-18, Second World War from 1939 to 1945. After the devastation and horror of the two world wars, all the Roman leaders realize that we have to establish a organization at the world level that is known as the United Nations Organization. My learners, dear, all you remember that United Nations Organization was established in 1945. Please note down that. United Nations Organization was established in 1955, October 24th. That is why 24th October is regarded as the United Nations Day. Every year we observe 24th October as the United Nations Day. The main objective of United Nations Organization was to promote world peace and cooperation among all the nations for which we will prosper future. Rather, the conflict, animosity, wars, all will destroy, it will mutually destructive for us. So there is a concern for leaders how to promote peace. Similarly, United Nations in its General Assembly, I have already told you, there was a declaration that is known as UDHR, Universal Declaration of Human Rights, which happened on 10th December 1948. Everyone, as you are all human rights learners, you remember that 10th December 1948, United Nations, the world level organizations which made a declaration of human rights, that is UDHR, Universal Declaration of Human Rights, on 10th December of that year. So you all, the my dear learners, you all remember that 10th December every year is observed as the Human Rights Day throughout the world. It had 30 articles. Those who
all the states, it is called universal because it is applicable to everywhere, be it Brazil, be it India, be it America, be it Africa, everywhere that is called universal. So, United Nations make a declaration, it contained 30 articles. Human rights is a very burning issue. Every problem can come under the banner of human rights. Human rights. Now, during, as I have already said, during the devastation war, some were made prisoners. In technical language, it is called POW. That means prisoners of war. Ame taku kouche juddha bandi. Jo mane juddha re bandi heichanti. तेणु वी कैन नॉट टॉर्चर देम जो माने युद्ध रे बंदी हेचंती से मानकु आमे अमानवीय भाबे तांकु कष्ट देई परिबा नाही एटा ह्यूमन राइट्स रे अछि आपणकर आपण माने जानिथिबे दुटा जतले ड्यूरिंग सेकंड वर्ल्ड वॉर बिफोर सेकंड वर्ल्ड फासिज्म एंड नाजीज्म Fascism emerged in Italy and Nazism in Germany. You everyone know that Hitler during his rule had killed 6,000 Jews in a concentration camp. Hitler, tanko gas chamber re 6 lakh loko yehudin ki mari thile. Bada amanik bhav, amanvik bhav. Tanu human rights ro mukhya uddeshya hochi to respect every human dignity. And his freedom. If human is discriminated, if he is humiliated, ताको जो अपमान कराया हुची, कौनसी मनुष्य को ताको कौनसी दंड माने ताको मानवीय जो हमें मानवीय को मर्यादा ताको हमें कहते human dignity. Everyone has a dignity. You are learner, I am counselor, Dr. Tripathi, the regional director. All we are connected, we are all human beings. So, everyone has a dignity, he has a personality of its own, so his personality should be respected. But, we cannot act arbitrarily. Independent does not mean that we have to act on our own. There are certain limitations. There are certain limitations for which we cannot, for example, आपण माने मते गाली करि परिबे नाही काहेकि हमर गोटाई संविधान रे जेमते हमर धारा 19 रे आपण माने को अधिकार दियाई छि राइट टू फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन अछि तणु मु भी आपण माने को गाली देई परिबे नाही काहेकि ना ता गोटा शिष्टाचार भीतर दवा आमे ता कहते डिसेंसी एंड मोरालिटी डिसेंसी इज शिष्टाचार मोरालिटी होछि नैतिकता तणु इंडिपेंडेंट डज नॉट मींस आमे जोटा कह दे स्वाधीनता स्वेच्छाचारिता नुह स्वाधीनता गोटा आमर जो अच्छी राष्ट्र सार्वभौमत्व आपण माने देखंतु एबे लॉकडाउन पीरियड रे आमो समस्त कुआई घर भीतर रहे नले आपणकर ए जो आमर एबे ऑनलाइन क्लास मु करि न थांती कि आपण लैपटॉप बा मोबाइल खोलि के बसि न थांती एटा मुख्य उद्देश्य होची सरकार जो आपण माने जानंतु आम भारत सरकार बा ओडिशा सरकार आमर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हंतु बा आमर मुख्यमंत्री नवीन पटनायक होचंती तांकर जो लॉकडाउन दि जणकर जो दुई सरकार आम लॉकडाउन करिसंती तांकर मुख्य उद्देश्य होची जे केही लोक जेमते न बरेबे आपण माने जानंतु अमेरिका रे बडो केडे बडो संकट आइ अमेरिका रे मु सकाळो देखतली तांकर आक्रांतक संख्या होती 7 लाख तांकर मृत्यु 30,000 ऊपर को बढला अमेरिका सरकार तांकर अर्थनीति पछरे गोडेगिरी तांकर राष्ट्रपति तांकर जो लॉकडाउन कले नाही तो अमेरिका रे जो कोविड 19 स्थिति आस्ते आस्ते बिगड़ जाऊ छी ओडिशा सरकार को धन्यवाद देबी कारण ये ह्यूमन राइट्स रो मुख्य जति एवरी ह्यूमन लाइफ इज वेरी प्रीशियस प्रत्येक मनुष्य जीवन मूल्यवान तेणु आपण माने देखिथिबे आमर मुख्यमंत्री नवीन पटनायक कहले आमर अर्थनीति नाही आमे प्रत्येक मनुष्य जीवन को गुरुत्व दे तेणु आमर ए जो लॉकडाउन हे कि आपण माने को जो ऑनलाइन क्लास करछु नले आमे तो फेस टू फेस क्लास करिथाते माने मुहा मुही आपण मो सम्मुख रे बसता मु आपण सम्मुख रे तेणु आपण ए जो ऑनलाइन क्लास ता आमर हे न था ए जो
गोटे विशेष परिस्थिति आसी कोविड 19 जो तेनालीर जो भारत सरकार का आभिमुख्य ओडिशा सरकार का आभिमुख्य तार मुख्य उद्देश्य हूँ मनुष्य जीवन हूँ सब गुरुत्वपूर्ण ह्यूमन लाइफ इज मोस्ट प्रीसियस इट इज शुड नॉट बी अलाउड टू पेरिश तेणु आम जो सरकार जो आभिमुख्य नहीं आम समस्त स्वागत करवा सरकार जो पदक्षेप नहीं आम घर बाहर जो अर्जेंट किसी कम ना खाली नहीं मोटर सैकल नहीं बुलवानी कहीं जो आमर जेहेतु ये भाईरसटा बाहर आसी तेणु बाहर जो मान सब बाहर एक्सपोजर अच्छी तार मुख्य उद्देश्य हूँ मनुष्य ह्यूमन राइट्स मानवीय अधिकार मानव अधिकार हूँ सब गुरुत्वपूर्ण तेनालीरु कहली जो यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स आम कहे UDHR इट हाड 30 आर्टिकल तीस आर्टिकल अच्छी आपड़े विभिन्न बह सब पढ़े ये सब पढ़ले भारी खुशी लगे मुझे जो सब कहली आप मैग्ना कार्टा ग्लोरियस रिवल्यूशन फ्रेंच रिवल्यूशन अमेरिकन वार ऑफ इंडिपेंडेंस बोल्शेविक रिवल्यूशन फर्स्ट वर्ल्ड वार सेकेंड वर्ल्ड वार रिवल्यूशन ऑफ नाजीजिम एंड फासिज्म ये जो सब कमी कहली मनीष को आपण मैंने जानते हैं जो बड़े आमर गत वर्ष भारत पाकिस्तान सीमार आमर जो जड़े उड़ाजहाज चालक पाकिस्तान वाला बंदी कले पुणी से मुक्ति करदे कहीं आमर तार मुख्य हूँ जे आपण मैंने जानते युद्ध बेले सिविलियन बेसामरिक लोक मरा हेनी ये ह्यूमन राइट्स कह देशर सैनिक मान भर लड़े हे बेसामरिक आम कहते सिविलियन पॉपुलेशन तक मरा हे आपण मैंने देखते गोटे बड़ प्रॉब्लम ए पृथ्वी रही रिफ्यूजीज रिफ्यूजीज मान शरणार्थी सीरिया रे जो मिडिल ईस्ट लोक मानते बड़ प्रॉब्लम होने देश छाड़ी समुद्र जाकर भी पड़ कि मरुंच तेणु रिफ्यूजी कौट रे शरणार्थी कौट रे हूँ ह्यूमन राइट्स मुख्य कथा आउ कत स्टेटलेस पीपुल जदि आम कौन कारण बाहर लोक राष्ट्र तड़ी दौर विभिन्न प्रकार कारण तेणु से रे आम कहते स्टेटलेस पीपुल इट इज अल्सो प्रॉब्लम ऑफ ह्यूमन राइट्स तेणु ह्यूमन राइट्स देर आर अ वेरियस इश्यू यू ऑल नोज ना आमर महिला मान सब बहुत प्रकार सुविधा दिहाई किंतु तथा देखा महिला मान निर्यातना बढ़ुच्चर दुष्कर्म बढ़ुच्च तेणु यहाँ भी ये ह्यूमन राइट्स भितर जा देखिए चिल्ड्रेन आमर जो मैंने पुअर पुअर फैमिली रे जन्म हेले दे कैन नॉट परस्यू एजुकेशन से पाठ पढ़ी पारे ना तेणु कमी गोटा आमर शिशुर भविष्य सुरक्षित रहा हाउ विल एनश्योर शिक्षार आमर जदि से गरीब परिवार रही तार है फूड क्लोथिंग और शेल्टर बेसिक नीड्स आपंकर जो जो मुझे कहली बेसिक नीड्स आम जो कहे सर्वनिम्न आवश्यकता से आम जो कहला रोटी कपड़ा और मकान फूड क्लोथिंग एंड शेल्टर एवं खाली आम से ना उड मोर मीनस उड एजुकेशन यू अल लर्नर सार कनेक्टेड हूँ इग्नो कनेक्टेड हूँ मी कनेक्टेड हूँ डॉक्टर पाणीग्राही डॉक्टर त्रिपाठी रेजनल डायरेक्टर ऑल्सो एड्रेस्ड अस सो इट इज बिकॉज वी ऑल वांट एजुकेशन यू ऑल लर्नर्स आर एनरोल्ड इन सर्टिफिकेट इन ह्यूमन राइट्स बिकॉज यू वांट टू नो अबाउट ह्यूमन राइट्स यू वांट टू इम्प्रूव योर स्टेटस बिकॉज एजुकेशन एजुकेशन मेक्स यू टू डेवलप योर फुल पोटेंशियल टू नो योर पोटेंशियल व्हाट इज हिडन विदिन यू शिक्षा तुम भितर जो सब प्रतिभा अच्छी तेणु आमको जो समाज उपरक चलिया पड़ो ता शिक्षाटा दरकार शिक्षा आमर कौन हम ना आम सब आखि खोली देव इट ओपन सर अपॉर्चुनिटीज तुम्हें आपण मैंने ह्यूमन राइट्स कोर्स कर जो ह्यूमन राइट्स जो कोर्स करा कौन हम ना इट यूल मोर आवेर अबाउट ह्यूमन राइट्स मुझे कहली रिफ्यूजी रिफ्यूजी शरणार्थी वोमेन चिल्ड्रेन स्टेटलेस पीपुल डिसेबल्ड आम अलग लांगुएज कह फिजिकाली चैलेंज तेणु ये सब विभिन्न प्रकार कथा एव्री वन हाज ए डिग्निटी मनुष्य भितर गोटे मर्यादाबोध अच्छी एव्री वन हाज ए डिग्निटी एव्री वन हाज ए ह्यूमिलिटी तेणु यहाँ हूँ गोटे गुरुत्वपूर्ण कथा हाँ आमर यूनाइटेड नेशन जो
कहला इज यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स यूनिट रो मुख्य उद्देश्य थला ह्यूमन राइट्स केमती एनश्योर करा दिबो तापरे हमरो आपण माने जानथो ड्यूरिंग द इवोल्यूशन ऑफ ह्यूमन राइट्स देयर आर वेरियस इवोल्यूशंस ड्यूरिंग 17th एंड 17th 18th century first we put emphasis on civil and political rights civil rights are called social rights political rights you as you all know first we come there is, we call these are third generation of rights amara generation of pidi ame taku tinita pidi ra rights korchi apan manaku mu gota mane sadha hisab re koile hobo apan apan ko jejeha pa ko pakau jandu se gota generation ra आम बापा हरिका से गोटे जेनेशन यंग लर्नर यू आर ऑल्सो बिलोंग टू वन जनरेशन सिमिलरली सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स फर्स्ट जनरेशन राइट्स सिविल राइट्स आम सामाजिक अधिकार कहचे सिविल राइट्स कौन राइट टू लाइफ राइट टू लिबर्टी राइट टू प्रॉपर्टी आपण माने जानिथिबे आमर जॉन लॉक इंग्लैंड रे जने फिलोसोफर जॉन लॉक ही प्रोवाइडेड थ्योरी ऑफ नेचुरल राइट्स थ्योरी ऑफ नेचुरल राइट्स मींस विथ नेचर हैज प्रोवाइडेड दीज आर जॉन लॉक प्रोवाइडेड थ्योरी ऑफ नेचुरल राइट इट कंसिस्ट्स ऑफ राइट टू लाइफ राइट टू लिबर्टी राइट टू प्रॉपर्टी यू पीपल रिमेंबर प्रॉपर्टी इज रिगार्डेड अ सैक्रेड इंस्टीट्यूशंस Because one cannot snatch your hard-earned money. अपन माने जो परिश्रम करी संपत्ति करी चंदी, ताकु जो दिया आउजने छड़े नबो, सती भाई स्टेट आमर पुलिस व्यवस्था करती। ये जो संपत्ति, अपन माने मन रखता हूँ संपत्ति भाई, अपन जो विभिन्न प्रकार पढ़ी बे, ये बे जो property कोटे आमर political sense में बिस्सी बड़ा issue, तो नो civil rights जो first generation rights हमें कहोचे, आमर होची right to life, right to liberty, right to property. Right to freedom of speech and expressions. During the absolute monarchy, मुझे फ्रांस रे जो कोचली चतुर्दश लुई कहले मु होची राष्ट्र आई एम द स्टेट सो पीपल कैन नॉट रेज वॉइस अगेंस्ट दैट तो सिविल राइट एनश्योर कला जे ये राइट सब दिया हबो राइट टू लाइफ कहिछि ह्यूमन बीइंग हैज ए वेरी डिग्निफाइड एक्जिस्टेंस जदि आम जीवन उपरे कोनोसी स्थिरता नाही बा जदि आम जीवन उपरे कोनोसी सब कि हमकु मारि दबो तेणु राइट टू लाइफ टा होची इम्पोर्टेंट राइट टू लिबर्टी यू आर फ्री टू परस्योर एजुकेशन टू परस्योर क्यारिययर तुम्हें कौन पाठ पढ़ कौन क्यारिययर कर एगुड़ा सब तुम फ्रीडम दरकार तेणु यही जो नेचुरल राइट्स जॉन लॉक कही नेचुरल राइट्स राइट टू लाइफ लिबर्टी एंड प्रॉपर्टी ताको आम सिविल राइट रे करूचे तादे राइट टू फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन आम प्रत्येक मत देवार अधिकार रही पढ़ेली मो पढ़ाटा आपन केमती लागिला दैट विल बी फीडबैक फॉर मी मोर कोडी भूल रहिला बा आपन माने कोडी बुझी पालेनी दैट कम्स फीडबैक टू मी तनो यू फ्रीली एक्सप्रेस अबाउट यू टू व्हाट एक्सटेंट यू अंडरस्टूड दैट दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट देन फर्स्ट जनरेशन राइट्स वी कॉल्ड इट सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स आज यू एवरी नो पॉलिटिकल राइट्स मींस राइट टू वोट राइट टू बी इलेक्टेड आम जमी मतदान दौचे सेमती भी आमर भी प्रतिनिधि हमारे अधिकार अच्छे वी हाव राइट टू बी रिप्रेजेंटेटिव ऑफ पीपल आमर बीइंग ए डेमोक्रेटिक कंट्री वी हाव प्रोवाइडेड फॉर यूनिवर्सल एडल्ट फ्रांचाइज आम कहते गणतंत्र माने जानी था प्रथम जो एट दैट टाइम द पीपल हु हैव कंप्लीटेड 21 इयर्स ऑफ एज Without any discrimination, there are no one was provided one vote that we called universal adult franchise.
No nation in the world dared to do so. At that particular time, we had only 16% of people were illiterate. Remember, 84% of people were illiterate. But the framers of our constitution, who made constitution, they believed in the dignity of human beings. Because those who are who have no education, those who have no property, they also manage their family. So everyone has a dignity. No nation, when you will go to know about our social and political rights, the political rights, people demanded that. The first generation of rights are known as civil and political rights. Civil rights mean right to life, right to liberty, right to property, right to freedom of speech and expression. All these concepts are civil rights. Political rights, right to vote, right to be elected, right to contest election, these are political rights. So these civil and political rights are known as the first generation right. Then comes second generation of rights. Second generation of rights means right to a group. When I have already told you that when during Bolshevik revolution, which provided from the first socialist state of the world, it provided for certain economic rights. Remember, certain economic rights. Economic rights means right to work, right to adequate wage. Amaku kama kar sala pare thik parishramika debo. Apan mane janithibe sarkar gotai sarbanimna mazuri ain karanti ta tharu jone kei kom mazuri paibo nahi. Apan mane dekhuthibe jouti jone purusha shramika kama karu gota stri लोक कम कर कम दर किंतु आपण देखिबे स्त्री लोक माने बेसी कम करछ कि किंतु तांको सेटी कम दर मा दिया तण दैट इज नॉट एडिक्वेट वेजेस तण राइट टू वर्क राइट टू लीजर आमे खाली काम करे नै आपण मानको मु एबे 10 घंटा धरी क्लास पढाइबी आपण माने पढिबे कि बोर हे जिवे तण हमर इग्नो काउंसलिंग सेंटर 2 घंटा करछ तण हमर राइट टू लीजर आपण मानको आपण जंदु 7-8 घंटा कंटिन्यूअस स्ट्रेच रे पढिले तापर कोन आपण टिके यूनिट एंटरटेनमेंट तनो हमर जो इकोनॉमिक राइट्स अछि इकोनॉमिक राइट्स हमर राइट टू वर्क राइट टू एडिक्युट वेज राइट टू लीजर दिस आर कॉल्ड इकोनॉमिक राइट्स सोशल राइट्स भी हमर दिया आइछि राइट टू हैव ए फैमिली राइट टू हैव ए लैंग्वेज एडा सब हमर सोशल राइट सिमिलरली देयर आर कल्चरल राइट्स हमर India has a diverse culture, very pluralistic culture. Every community has provided cultural rights. And the second generation of rights are called social, economic, and cultural rights. Then third generation of rights, we called it the group or solidarity rights. Here rights are not provided to individual. Rights are provided to a group or a collectivity. Now, in modern period, we want peace. We want development. We want a clean environment also. Apanakar jo eco-politics hauchi, we need a very clean environment also. We need a very clean environment. And apanamane janichhe amar jo achi seven wonders, amar sabu prachina kirti, Konark hela, Puri hela, ba anya jo Meenakshi mandir hela, Taj Mahal hela, taku same surake. This is a cultural heritage of our state. So we have to preserve our culture. These are called the third generation right, we called it group right or solidarity rights. As I have already told you that human rights has very long evolutions. During long evolutions, as I have said, various states are fractured in slavery. You know that America achieved independence in 1776, but after that, they were fractured slavery. Upon my summary, Abraham Lincoln ko naa suni thebe. Abraham Lincoln sort of gonatantra sort of a border definition de chanti, locomanakopai, locomanakodara, locomanaka sarka. Upon one taku janitanti, kintu, tankaroda sabutu border of Abudan Hochi, the most important contribution of Abraham Lincoln is he abolished slavery in the United States of America. Author Satires, America Astrobati Helapore, is a grunion dasoprota. Kitsi loco, upon one janibe, dasoprota, the slavery amekoze. स्लाभेरी सर्भिच्युड दासत्व आम कही
अब्राहम लिंकन गोटे चमत्कार कथा कहते जे आम कहीं दास हवाक चाहूने कि आम चाहू आम पांच जन दास रुंतु किए मो गोड़ मोड़ दौ किए मो रोष करदे ना तेनाली आम भर से रनोवृत्ति वी आर नॉट डेमोक्रेटिक वी आर नेवर डेमोक्रेटिक तेणु अब्राहम लिंकन को अब्राहम लिंकन 1864 मसीह दास प्रथा उठिले ही अबोलिश स्लावेरी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका माने जानिबे पृथ्वी बड़ बड़ काम कर तांकर सब बड़ बड़ पुरस्कार होची गुली की वजह माने इम्पॉसिबल फॉर बिकॉज सम पीपल ऑफ वेस्टेड इंटरेस्ट आपण माने मन रखंतु गोटा न्यस्त स्वार्थ गोष्ठी चाहती से चाहती दास प्रथा रहू महिला मानक सेमती माने तांकु गोटा भल स्टेटस न दिया जाऊ एमतिया सब कले कौन हम ना आंकर सब गोटा वेस्टेड इंटरेस्ट न्यस्त स्वार्थ गोष्ठी चाहती दे डोंट वांट एनी सोशल चेंज समाज रे कोनोसी परिवर्तन को से माने स्वागत करंती नाही से माने कहबे जो प्रचलित व्यवस्था अछि द द प्रिवेलेंट सिस्टम शुड कंटिन्यू तेणु जत बळे अब्राहम लिंकन ओटा बड़ परिवर्तन दास प्रथा उठेक आनले तेणु तांको सेति पई तांको जीवन रे मूल्य देव पड़ले से मूल्य देवाटा बड़ कथा नुह आमे अब्राहम लिंकन जो गोटा बड़ काम बृहत्तर काम करतंती मन रखंतु आपण माने 1864 मसीह रे ई अबोलिश स्लावेरी तेणु आपण माने जहा कथा कहंतु ये ह्यूमन राइट्स टा समस्त संगे जोड़ी हेछि तापरे आमर आउरी जो सब ये जो यूनाइटेड नेशंस रा आउरी विभिन्न प्रकार संस्था अछि आपण माने आउ गोटे संस्था जानतंती आपण हम ता कहते ILO इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन आमर ए लेबर एक्सप्लोइटेशन टा बड़ कथा आपण माने जते कार्ल मार्क्स विषय रे पढिबे एक्सप्लोइटेशन ऑफ लेबर आपण मु से कथा कहूनि तेणु आमर लेबर स्टैंडर्ड रे आपण माने जानिबे ग्रेट ब्रिटेन रे बहुत कथा हेछि लेबर माने 1832 रे दे ग्रांटेड दे वर अलॉटेड वोटिंग राइट्स इंग्लैंड रे 1832 मसीह रे वर्कर्स डिमांडेड वोटिंग राइट्स वर्कर्स वर वर इन्वॉल्वड इन डेमोक्रेटिक सिस्टम आपण माने जानिबे घंटा ताको हम इन ह्यूमन कंडीशन कहते अमानविक परिस्थित तेणु आमर गोटे ह्यूमन डिग्निफाइड वे काम कर सी आठ घंटा कम करदी जड़े आठ घंटा पर आधिया कम कर ठीक भाव भलि कम करनी से आठ घंटा भल भाव कम करता से जो आप जानते कह पुणी चार घंटा कम करना से आठ घंटे हि हाज नट डेलीवर हि हाज नट डन हिज वर्क प्रपरली तेणु आमर वर्किंग आवर्स टा डिसाइड कै तेणु श्रमिक मानक जो शोषण होडिकुएट वेज दिहनि आडिकुएट लेबर दिहनि तेणु आपाई ह्यूमन राइट्स इज रिलेटेड टू एवरीथिंग बीट स्लावेरी बीट लेबर स्टैंडर्ड्स द मोस्ट इंपोर्टेंट थिंग इन ह्यूमन राइट्स इज यू ऑल रिमेंबर डेमोक्रेसी बिलीव्स इन द प्रिंसिपल ऑफ मेजोरिटी रूल यू ऑल रिमेंबर दैट वेरी वेल मेजोरिटी रूल टाक आम कहे संख्यागरिष्ठ शासन अर्थात संख्यागरिष्ठ जो मैंने धर आम समाज में 80 लोक कि 90 लोक गोटा गले सी संख्यागरिष्ठ आउ जो 10-20 लोक रे आम कहे माइनोरीटी संख्यालघु तेणु आपण मैंने समस्ते मन रखु जो दिन मुझे रिफ्यूजी मैंने शरणार्थी प्रिजनर्स वार मैंने युद्धबंदी वुमेन मैंने महिला स्टेटलेस पीपल मैंने राष्ट्रहीन लोक जहाँ कौन से निर्दिष्ट आईडेटी ना आम जमी भारत लोक लोक निज स्टेट छाड़ बाहर देश में कहली जो आप मिडिल ईस्ट सीरिया फिरी लोक डंगा बुड़ कि समुद्र जा मरी जाऊँ कहीं देश भितर एम गृहजुद्ध होकर जीवन बिकाक पल कौटी मरी जाऊँ विभिन्न प्रकार कथ खाली मनीष रही यू अल्सो वांट टू एनश्योर ए डिग्निफाइड एक्जिस्टेंस खाली आम बचाटा बड़ कथ नु आम मर्यादार सहित बचाटा बड़ कथ शुड लिव विथ डिग्निटी वी शुड हाव ए डिग्निफाइड एक्जिस्टेंस वी शुड हाव ए चॉइस फॉर एजुकेशन चॉइस फॉर कैरियर आपण मानक मन रखु ये माइनोरीटी इश्यू गोटा हूँ बड़ प्रोब्लेम फॉर बोथ ह्यूमन राइट्स एंड अल्सो फॉर डेमोक्रेसी कहीं आप फ्रांस जन स्कॉलर अच्छा ना हूँ आलेक्सिस डी टॉकवेल
आपण तांग नाटा मन रखतांतु मु स्पेलिंग डाके दोची लखंतु ए एल ई एक्स आई एस अलेक्सिस डी डी अलेक्सिस ए एल ई एक्स आई एक्स अलेक्सिस डी डी टकबेल टी ओ सी क्यू यू ई वी आई एल एल अलेक्सिस डी टकबेल ये गोटे बड़ कथा कहते हैं मन रखते आप मेजोरीटी रूल प्रड्यूसेस मेजोरीटी टिरानी जोटि संख्यागरिष्ठ लोक शासन करे से कौन हम ना से स्वेच्छाचारी शासन हो आपण मैंने देखिए जो गाँव में मुझे आप देवी आपण भारत देखिए ये जो मेजोरीटी अपेक्षा मुसलमान माइनोरीटी तेणु हिंदू लोक मैंने मुसलमान जेहतु मेजोरीटी 90 लोक ये 10 लोक किसी कही पारे आक्रमण हम घर पड़ी एमती हम सेमती उल्टा होगा गोटाए गाँव में 90 लोक मुसलमान 10 लोक हिंदू रोच तेणु से माइनोरीटी हम हिंदू माइनोरीटी हे तेणु ये जो मेजोरीटी माइनोरीटी ये गोटाए बड़ कथा मुझे कही आपको अलेक्स डी टकबेल फ्रांस जन स्कॉलर जन दार्शनिक से कही आपंतु गणतंत्र गोटे बड़ कथा मेजोरीटी रूल प्रड्यूसेस मेजोरीटी टिरानी संख्यागरिष्ठ लोक कौन करेंगे ना स्वेच्छाचारी शासन करेंगे स्वेच्छाचारी शासन कौन ना ये जो 10-15 लोक कम लोक रहा माइनोरीटी तेनाली मन रखते ह्यूमन राइट्स बड़ चैलेंज हूँ प्रोटेक्शन ऑफ माइनोरीटी जदि माइनोरीटी मैंने ठीक प्रोटेक्ट रही आपण मैंने देखु आमर सिख तर संप्रदायर लोक संख्या 2 के मनमोहन सिंह 10 वर्ष प्रधानमंत्री हेले तेना मन रखु माइनोरीटी प्रोटेक्टेड हियर अब्दुल कलाम तर धर्म हूँ मुसलमान कि आम भारत राष्ट्रपति खाली अब्दुल कलाम होना फकीरउद्दीन अली अहमद होती जाकिर हुसैन होती तेणु आमर तो आपण माने ह्यूमन राइट्स हो धरंतु आम लोक वेजिटेरियन दे आर माइनोरीटी हियर तेणु आम जब चिकेन मटन माछ नहींचे दही मीठा आउटा कौन पनीर फनीर करिया एटा होची प्रोटेक्शन ऑफ माइनोरीटी तेणु माइनोरीटा ह्यूमन राइट्स प्रॉब्लम गोटा सब भारी गोटा बड़ कथा कहीं जो माइनोरीटी मानक प्रोटेक्शन हो गणतंत्र गोटे चैलेंज मुझे कहली रिफ्यूजी मैंने शरणार्थी प्रिजनर्स वार युद्धबंदी आम दास प्रथा अब्राहम लिंकन उठेले शिशु श्रमिक आपण मैंने देखते हैं आमर भारत नोबेल पुरस्कार पाई कैलाश सत्यार्थी से छोट पिला कम करती से कहते प्रति पिला मुझे प्रति पिला गोटा दिव्य गुण प्रति पिला गोटा दिव्य गुण अधिकारी तेणु से प्रति पिला भितर गोटे स्वप्न अच्छी भितर गोटे संभावना अच्छी गोटे व्यक्तित्व भी लुचिक अच्छी तेणु सी जब पाठ न पढ़िकी से छोट बलू इटा भाटी काम कला होटेल पतर गोटेला तेणु ता भर संभावनाटा को मारि दिखे तेणु आपण मैंने मन रखु धर मुझे पाठ पढ़ाई इटा भितर मो भर के प्रतिभा अच्छी बड़ कथा नुह आधे मो बापा सामर्थ्यटा बड़ हूँ मो बापा एत मत पढ़े पार्टी जदि मत मो बापा सामर्थ्य न था जदि हम तो मुझे गरीब पर जन्म होता मुझे आप पढ़ाई सुजोग पाई न था तेणु यही गोटे इश्यू प्रत्येक मनीष सी हूँ देव शिशु ता भितर छोट पिला भितर ता भितर किसी आम सीना बड़ हेलाक आम मीछ कथा कहचे आम भितर पाप पुण्य विचार अच्छी भल मंदर विचार अच्छी छोट पिला भितर किसी ना ता भितर बहुत संभावना अच्छी गोटा सुकुमार पणिया अच्छी गोटा ता भितर गोटा बड़ संभावना अच्छी किंतु जेहेतु गरीब पर जन्म होती बीइंग बोर्न इन ए पुअर फैमिली तेणु सी जीवन जी पाठ न पढ़ी पार्ला आपण मैंने मन रखते आम पाठटा न पढ़ीचे ताले कौन आम स्थूल भाव देख कि लोक अच्छा आप जानतु किसी लोक अच्छा कौन ना कौन सी कथा हबनी से निराशावादी
आमे ताको जे पेसिमिस्ट आउ जळ अछंती नै हबो हबनी काई आमे मनुष्य जन्म पाइचू मते भगवान दिटा हात देइचंती आखी नाक कान देइचंती आई कैन डू एवरीथिंग ए जो आमरकर कैन डू स्पिरिट आई कैन डू इट आपण माने भी ओटा संकल्प नियंतु मु जो ह्यूमन राइट्स कोर्स करूची मु ताको सक्सेसफुली क्लियर करि मु बा ओटा भविष्यत रे मु एया हबा को तो स्वप्न देखिची जे स्वप्न पाखरे मु जाई पहुचबी ताको वास्तवता रे परिणत करि परिणत करबी तेणु आम भितर सब संकल्प रहा कथा तेणु मुझे जो कहली जमती माइनोरीटी जो जो सब कम कम लोक रही तेनालीर प्रोटेक्शन हूँ गोटे बड़ कथा मुझे कहली जो विश्व जाति संघर्ष सृष्टि तेणु से गोटे ह्यूमन राइट जो 1945 यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन सृष्टि अक्टोबर 24 मुझे से लिखले ये पेज 16 देखते लिखाई द पीपल ऑफ यूनाइटेड स्टेट एक्सप्रेस देयर डिटरमिनेशन टू रीअफर्म फेथ इन द फंडामेंटल ह्यूमन राइट्स ऑफ मेन एंड वुमेन एंड नेशन लार्ज और स्मॉल तेणु पुरुष हंतु को स्त्री हंतु समस्त को आम सामान अधिकार दिह तेणु आम जो प्रथम आपण मान कहली जे आम जो बड़े ह्यूमन राइट्स इवोल्यूशन है इंग्लैंड हो फ्रांस हो अमेरिका हो बा रूसियार जो बोल्शेविक रिवॉल्यूशन है प्रथम द्वितीय विश्वयुद्ध फ्रांस जो आपण मान कहली जर्मन क्या 6 लाख युद्ध मैंने गैस मारे इट नीन ये जो ह्यूमन राइट्स गोटे बड़ बृहत रही तेणु आम जो मानविक आम देखिए आपण मान को बेले बेले कौचे शिक्षक गाड़ी देला बेले तू बड़ दुटा कि तेणु यहाँ इन ह्यूमन ट्रीटमेंट आम गोटे पशु सागर कहीं तुलना कराया प्रत्येक भितर आप जानते आम भागवत लिखाई मनुष्य मध्य दिव्य ज्ञान देखी संतोष भगवान तेणु वी आर ऑल ए डिवाइन बीइंग आम भितर समस्त भितर भगवान आम भितर गोटे दिव्य आम भितर समस्त भितर गोटे दिव्य सत्ता अच्छे ता भितर कौटी आम खराब हो जाऊे कहीं आम कौटी का गोटे खराब संस्पर्श आपण मैंने जानतु आमर रामायण बही लिखते वाल्मीकि वाल्मीकि रामायण लेखा पूर्व कौन करुले मनीष मारुले दस्यु रत्नाकर ना था जंगल में गला सब लोग बाटर धरिक हाणी सब जिनपटा नहीं जाऊे दस्यु रत्नाकर ना था आउ जो लोक पचारा कहला मु तुम मार मुझे तुम्हें जा तुम घरे पचारिक आस कौन ना ये जो मार पाप हम से पापर भागी हे तो दस्यु रत्नाकर स्त्री पिला पचारा कहला आम कहीं भागी हूँ तुम घर मुरब तुम घर चल तुम मनुष्य महिला आम कहीं भागी हूँ तेणु यही जो पदी कथा चेतन पर आनला शिक्षा गोटे बड़ कथा कि नुह शिक्षा आपण मान स्थूल दृष्टि से आम गोटे नदी देखुचे चढ़ई देखुचे पोल देखुचे एगुड सब स्थूल दृष्टि से आमर मानसिक स्तर में आम जो चेतन पर दृष्टि पर आमटा सकारात्मक दृष्टि आम देखा नकारात्मक किसी हमने सकारात्मक जो ऑप्टिमिस्ट मुझे कहली आशावादी सब हम जे मु ये काम करी पारी भी आई कैन डू इट ये जो स्पिरिटा तेणु ये भी आम को ऊपर को नहीं पारे जो आपण मैंने जानतु ये जो ऑनलाइन क्लास टा कौन शुणुंट या पाणीग्राही सारे इनिशिएटिव ने मु कंप्यूटर हूँ मु कंप्यूटर इलिटरेट मत फोन कले मुझे हाँ मारी आम घर आगे पिलाटर लैपटॉप अच्छी मत सब ये फैसिलिटेटर फर मी तापर आमर आपण मैंने जानते हैं 16 तारीख 5 to 6 पाणीग्राही सारे आम जो काउनसलर सार मैंने क्लास करेंगे आम गोटा डेमो मीटिंग करते तेणु जदि मूल रू डरी जाती मुझे जानी ऑनलाइन क्लास केमी कौन करी मुझे ना इट आई हैव टू टेक इट पॉजिटिवली आम सकारात्मक देखिया आपण मैंने मन रखु सब पृथ्वी दि प्रकार लोक अच्छा जी आप मूल रू नई देखिए कह मुझे ना आम जावा से जब न आस फेरी आस असुविधा कौन अच्छे आपण मैंने मन रखु मुटा उदाहरण देवी गोटाए उदाहरण हूँ आपण खेलिकी हारे
पड़िया जाकर खेलें हारे मु टोटाल गली पड़िया को मैच खेल मो प्रतिद्वंदी की वाक ओवर देदेली ये दी जन मु पड़िया खेली आप खेलिक हारे भितर जो पिलाटा जा पड़िया खेलिक हार सीए मोठ से मैच हारी थपे कि अभिज्ञता हासिल कला सी जो अभिज्ञता हासिल कला से दिन तक आग को नहीं जी मन रख एक्सपीरियंस यू गेन इट विल इट हाज ए इट विल क्रिएट अपॉर्चुनिटी फॉर यू आपण मैंने जो पड़िया जा खेलिक हारे सीटा हूँ बड़ कथा मूल पड़िया गली ओल्ल तेणु मो भर कौन से अभिज्ञता है तेणु ये जो जीवन में गोटे सकारात्मक दृष्टि नवा गोटा जो पॉजिटिव कंस्ट्रक्टिव आम रहा पॉजिटिवटा तुमको बेले बेले बहुत ऊपर को नहीं जी आपण मैंने सब ह्यूमन राइट्स की बात मुझे कहली एटा भारी वंडरफुल कोर्स आपण मैंने सब बही पढ़ु आम टे फेस टू फेस इंटराक्शन होते तथा आम लास्ट तो होगा कौन कौट बुझा न पड़ा मत कहे आ गोटे बड़ कथा मुझे कहूँ आपति कहली यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स जो आम है 1948 मसीहा 18 वर्ष पर आवरी दीटा बड़ बड़ कोवेनेंट्स ट्रिटी होती यहाँ कौन ताको आपण मैंने गोटा 1966 मसीहार दीटा बड़ बड़ कथा गोटा हूँ इंटरनेशनल कोवेनेंट्स ऑन सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स यहाँ 1966 आपण मैंने टी मुझे बेस मसीहा जो कत वर्ष कहनी यहाँ भला मन रखु इंटरनेशनल कोवेनेंट्स ऑन सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स यहाँ से 1966 आउ गोटे होता इंटरनेशनल कोवेनेंट्स ऑन सोशियो इकोनॉमिक एंड कल्चरल राइट्स मुझे आपण मानक जो कहली आम थ्री जेनरेशन ऑफ राइट्स आपण मैंने देखिए आपण मैंने छोट पा सी आगे काऊ कि गाई देखा मोबाइल टा दे गीत शुणिक खाऊ तेणु आपण मैंने छोट पा जिते सब माँ मैंने सब काऊ देखे गाछरी बाछरी देखे जन आकाशर जन देखे तेणु ये सब जेनेसन ग्याप हम टेक्नोलोजी चेंज हम जमी आम आपको जो कहते थ्री जेनेसन अफ रईट्स फास्ट जेनेसन अफ रईट्स सेकेंड जेनेसन अफ रईट्स थर्ड जेनेसन अफ रईट्स थर्ड आम कहते कलेक्टिव सलीडारीटी रईट्स आणु सेमती आमर जो सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स होती फास्ट जेनेसन अफ रईट्स मनुष्य आगे बंचापी अधिकार दरकार जोटा कही सिविल रईट्स सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स सिविल राइट कहते राइट टू लाइफ लिबर्टी राइट टू प्रॉपर्टी राइट टू फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन राइट टू मीटिंग एर सब सिविल राइट्स पॉलिटिकल राइट्स कौन कहली राइट टू भोट राइट टू बी गेट इलेक्टेड राइट टू पार्टिसिपेट इन पॉलिटिकल मीटिंग इन पॉलिटिकल कैंपेन दिज आर कॉल्ड पॉलिटिकल राइट्स दिज आर फर्स्ट जनरेशन राइट्स देन कम सेकंड जनरेशन राइट्स सेकंड मीन सोशल राइट्स इकोनॉमिक राइट्स एंड कल्चरल राइट्स यहाँ हल सेकेंड तेणु आम जो दुटा कोवेनेंट्स होता गोटा इंटरनेशनल कोवेनेंट्स ऑन सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स ताको हमें कहते ICCPR इंटरनेशनल कोवेनेंट्स ऑन सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स यहाँ भी होता 1966 मसीह आती गोटा इंटरनेशनल कोवेनेंट्स ऑन सोशल इकोनॉमिक एंड कल्चरल राइट्स ताको हमें कहते आईसी सोशल हूँ एस इकोनॉमिक्स एंड कल्चरल राइट्स कहले आम जो विभिन्न पर्व पालचे ह्यूमन राइट्स विषय गोटे ब्रीफ इंट्रोडक्शन कली कहली एव्रीवेयर यू गो एव्री प्रॉब्लम इज ह्यूमन राइट्स बीट चिल्ड्रेन बीट वुमेन बीट माइग्रेंट वर्कर्स आपण मैंने मन रखु गोटे माइग्रेंट वर्कर्स बड़ कथा एवं मुझे टीवी से आलोचना देखते कहले आम अर्थनीति की समृद्ध करती श्रमिक मैंने किंतु से अवस्था आप देखु कलिकतार किए आसार काम कर रही लकडाउन होगा गाड़ी बंद होने जीव कमी आपने तथा देखु थे लोक मैंने कौट चल किए सैकल चलिए किए ट्रेन लाइन करे करे एम सब जीवास कर जो माइग्रेंट वर्कर्स मानक प्रोब्लेम हूँ बड़ कथा आमर ओडार देखिए बहुत जाक माइग्रेंट वर्कर्स जा बाहर अच्छा खाली वर्कर्स नुह आपण मैंने देखिए आमर किसी पिला बीईडी परीक्षा दे जाते से आसपारे आमर किसी लोक तीर्थ करने को जाते भी आसी पारे तेणु
एगुड़ा सब थे इन ऑल दिस प्रॉब्लम्स ह्यूमन राइट्स इज अ डे टू डे प्रॉब्लम ह्यूमन राइट्स इज अ डे टू डे प्रॉब्लम इट इज नॉट अ प्रॉब्लम फॉर अ पर्टिकुलर टाइम और लैप्सेस आफ्टर इट इज वी हैव ऑल सॉल्वड ऑल प्रॉब्लम इन 20th सेंचुरी इन 21st सेंचुरी वी हैव नो प्रॉब्लम नो द एज द टाइम मार्चेस द ह्यूमन राइट्स बिकम्स मोर प्रोमिनेंट आपण माने देखंतु से निर्भया केस रे आमर झील मानक भी आक्रमण दिन दिन बढ़ुची तेणु ये गोटे ह्यूमन राइट्स आमर जो ह्यूमन डिग्निटी आम महिला मान को जो से दृष्टि से देखिपारे ये गोटे आम ह्यूमन राइट्स बड़ कथा तेणु आमर मुझे कहली आप रिफ्यूज शरणार्थी स्टेटलेस पीपुल माइग्रांट वर्कर्स प्रिजनर्स युद्धबंदी एवं आपण पढ़े बही देखिए गोटे न्यूरेमबर्ग ट्रायल थी न्यूरेमबर्ग ट्रायल कौन ना जर्मनी गोटे सहर हूँ न्यूरेमबर्ग से गोटे बड़ इंस्टांस दिखाई जो जर्मनी ल अनुसार या तुम कहले ना ना तुम्हें आपण मैंने जानते सब जो लोक धरती सब विभिन्न प्रकार हईरा हरकर करते सब विभिन्न प्रकार टर्चर कराए टर्चर मान हईरा कराव ये जो आप नाई भितर गोटे पक पुरे बड़ बड़ जिनस जो टेकी पारे बियंड योर कैपेसिटी टेकतु एगुटा सब इनह्यूमन गोटा पिला गोटा पिलाटा पांच वर्ष पिला पंद्रह वर्ष पिला सा जोड़ी पार जोड़ी पार पंद्रह वर्ष पिलाटा पंद्रह वर्ष पिला जोड़े पांच वर्ष पिला कह तो पंद्रह वर्ष पिला सारे कंपिटिशन कर इट इज नॉट अ प्रॉपर इक्वालिटी तेणु आम जो छोट पा शिशु श्रमिक प्रथा अच्छी इट इज इनह्यूमन कहली एवरी चिल्ड्रेन हाज ए वेरी गुड पोटेंशियल जदि से पोटेंशियल टाक आम ठीक स्पार्क न करा ठीक से कहली राइट्स आर दोज कंडीशन ऑफ सोशल लाइफ विथ विदाउट व्हिच नो मैन कैन हैव हिज बेस्ट सेल्फ आम गोटा आपण मान जो ऑनलाइन क्लास कहीं अरेंज ऑनलाइन क्लास जेहतु आप फेस टू फेस कम्युनिकेशन हो पारे पाणीग्राही सारे हि टुक इनिशिएटिव फॉर अरेंजमेंट ऑफ ऑनलाइन क्लासेस फॉर व्हिच ना आई एम डिलीवरिंग यू आर ऑल लिसनिंग किंतु आपण माने मो पाखरे थांते मु आपण मानको बेसी पचारि थांते मु कम कहिथा जेहतु ऑनलाइन क्लास आई एम डिलीवरिंग यू आर लिसनिंग बट शेष आड़को आपण मानको आई विल टेक योर फीडबैक अबाउट माई टीचिंग और अबाउट माई डिलीवरी आपण माने केते बुझिले केते बुझा न पइला आपण माने मन रखो आम फेस टू फेस इंटराक्शन आउटे भल होता कि जेहेतु आम परिस्थित परमिट करूनी जहाँ मुझे पाणीग्राही सार को धन्यवाद देवी आम रीजनल डायरेक्टर त्रिपाठी सार से भी आसी आम को दु चार मिनट अनलाइन क्लास मैंने बस सहित पंद्रह क्लास बहुत कैर मीटिंग वक्ता हुए कि जो आपण मानक आगे मुझे बस गपुची आपण मानक ह्यूमन राइट्स किसी किसी धारणा देवा चेषा करते धारणा देती विषय मुझे कह आपने मन दे शुणी किसी किसी बुझे आ बही पढ़ले आज न्यूरेमबर्ग ट्रायल क्या कहती न्यूरेमबर्ग इज ए सिटी ऑफ जर्मनी प्रिजनर्स वार मान को सब यही दंड देवचार व्यवस्था कि यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ह्यूमन राइट्स कहला ना दे कैन नॉट बी मिटेड इन ह्यूमन ट्रीटमेंट कौन सी लोक अमानविक व्यवहार करना आम जेहतु समस्ते गोटे मनीष तुम तो गोटे दिव्य सतार अधिकारी तेणु आमको मनीष भाया ट्रिटमेंट दरकार आम बेले बेले पिला रागि जाऊे आम जा गधुटा तेणु नाई गध ना से मनीष भितर जे तार अर्थ नुह समस्त जो मेधाटा एक प्रकार हम मुझे समस्त कहली समस्त मैंने एक प्रकार मन रखिपर समस्ते मन रखी समस्त कैपासीटी एक कथा नुह कितु आम चेष्टा आम भर गोटे दिव्य सत्ता अच्छी आम भितर गोटाई प्रचंड प्रतिभा लुचि तेणु आमर से प्रतिभा आविष्कार करा हूँ गोटे बड़ कथा मुझे कहली ये जो आस्तिवाचक आ नास्तिवाचक जो ऑप्टिमिस्ट आ पेसिमिस्ट किसी आशावादी आ किसी निराशावादी
निराशावादी वाला कहे किसी हमें करोना आईला बहुत लोग मरवे ना आपण मैंने जानतु करोना भाया नुह आगु स्पानिश फ्लू आसला बहुत बड़ बड़ रोग आसी मेलेरिया आसी कलेरा आसी कि मनीष सब विजय पाई मनीष भितर जो पोटेनसीआल अच्छी आपण मैंने जानतु ये ह्यूमन राइट्स आम पढ़ले जो तार दस हजार वर्ष पूर्व मनीष केते केते संग्राम करके आपण देखो ऑनलाइन क्लास कमी हूँ ड्यू टू टेक्नोलॉजी 500 वर्ष पूर्व पार था 50 वर्ष पूर्व आम पाखे टेक्नोलॉजी ना आपण मैंने मन मुझे देखी आम एम ए पास कला बेलू क्या घर को टेलीफोन कले 10 मिनट पर डाकिले अधघंटा पर डाकिले से बस थोड़े समस्त पाखे मोबाइल समस्त मैंने आंड्रॉइड मोबाइल बहुत लोगों पर आंड्रॉइड मोबाइल अच्छे तेनाली टेक्नोलॉजी आमको एनुमुलेट कर तेणु करोना ये मनुष्य समाज पर हार आम सभ्यता गोटे कला बादल आसी तार अर्थन सभ्यता ध्वंस हो सभ्यता रणीष पुणी ये केते दिन तार गोटे करा ग्रासी से करोना आसब कि आम जहाँ दुई दीटा जाक सरकार आम ओडार तो तीन दिन है कौन केस बाहर भारत में भी देखा जाए कौन हो पुणी आमर के भाची आते दिन बोध सब कटक जदिव लकडाउन उठब कि दिन पर कटक किसी बलबत्तर रही ना आम एवं मुझे देखुली आपण मैंने गोटे डायलग शुणी सोलेर गोटे डायलग अच्छी जो डर गया ओ मर गया ये से आज जन अभिजित मजुमदार आसते बढ़िया कथ कहले कहले सलमान खाँ गोटे डायलग जो डर गया ओ बच गया आपण करोना को आम बेसी मानने आम ब्रेभेरी देखे बाहर बुलिया तेल करोना आक्रमण संक्रमण संख्या अच्छे तेणु आमर यू डरिक साबुन पा हाथ धोबे बाहर को मास्क बांधिके कम न बाहर को बाहर तेणु मन रखु ह्यूमन राइट्स मुख्य उद्देश्य हूँ फास्ट एंड फॉरमोस्ट ऑफ एवरी ह्यूमन इज ह्यूमन लाइफ इज प्रीसीयस ह्यूमन लाइफ इज डिवाइन तेणु आमर ये करोना को आम डरिकी घरे रे मुझे शुणुली से कहले लॉकडाउन जी आप देखिए दुर्योधन जो भीमता सागर कली हम दुर्योधन कहले तमें भीम लक्ष्मी कल में बसते कह तु तीन टा भीम रड़ी संभाली देव तुम तो बचिक रही से दिटा रड़ी पर बाहरी आईला भीम तक मारा सेमती आम सरकार जो कटक आम ह्यूमन राइट्स मुख्य हूँ प्रीसीयसनेस ऑफ ह्यूमन लाइफ मनीष जीवन मनीष जीवन हूँ सब दुर्लभ जन्म आप ये जो सब कहती परजन्म परजन्म पूर्वजन्म कथ आम छाड़त आम गत जन्म कौन थी आम जानी पर आम मरीगला कौन ना आमको भगवान जो ये जो जीवन टा दे जीवन टा को आम पूरा भाव में उपयोग करा पूरा जीवन टा के उपयोग करा प्रथम हूँ जीवन को भल पाइक पड़ो मनीष क्या बेसी भल पाए ना निजुक मुझक दीटा सार्ट देवी आपण सार्ट सफा करेंगे मो सार्ट सफा आप सार्टा आपण सार्टा को निश्चित भल भाव सफा करेंगे कहीं मनीष सब निजुक बेसी भल पाए निजुक भल पाया उचित जदि आपड़ निजुक भल न पाइबे तेल आपण जीवन सुरक्षित नुह मनीष जदि निजुक भल पाऊनी तेणु आमर ये ह्यूमन राइट्स मुख्य कथा हूँ मनीष जीवन रुत्व प्रत्येक मनीष जीवन हूँ गुरुत्वपूर्ण प्रीसीयस मूल्यवान जीवन दुर्लभ जीवन आमर ये जो जीवन आमको भगवान सब देटा हाथ दे कान दे गोड़ दे विज्ञान आमको टेक्नोलोजी देम आपण मैंने मन रखु 400 वर्ष तेज़ प्रिंटिंग प्रेस ना प्रिंटिंग प्रेस आसला नलेजर एवं एक्सप्लोसन हो ज्ञान विस्फोरण होती देखते टेक्नोलोजी आसला आप कंप्यूटर पढ़ी पारे पेन ड्राइव आर्टिकल नहीं पारे केते सब टेक्नोलोजी डेवलप है तेणु ये जो जीवन टाक आम जीवन को जदि आम विपद पकेया ह्यूमन राइट्स कौन रही ह्यूमन लाइफ टा सब इम्पोर्टेंट तेणु आपण मानक सब कहि तीस टी आर्टिकल अच्छी बेस आर्टिकल ना 30 आर्टिकल यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ह्यूमन राइट्स किंतु सेथिरे सब विषय लिखाई मुझे आपण मानक कहली माइनोरीटी संख्यालघु रिजनर सुवार युद्धबंदी
रिफ्यूज हूँ शरणार्थी आपण मान मॉडर्न पीरियड रे रिफ्यूज बड़ प्रॉब्लम देखो कहीं ये जो आमर जीवन टा कौन पाई जीवन हूँ जीविका पाई आमर मुझ कहली जो श्रमिक मान जा बाहर किए सूरत रे किए बंगालोर रे आमर जो सब बाहर कहीं ना आमर एटी पिला मान को आडिक्वेट अपॉर्चुनिटी मिलूना जदि आमको आडिक्वेट अपॉर्चुनिटी मिलता आम पिला जाकर अमेरिका रे बंगालोर रे पुणे रे कहीं काम करें तेणु आमर एटी जो जी के पाठ पढ़ला जो आडिक्वेट अपॉर्चुनिटी न मिल से बाहर को जी से बाहर आमर लाइफ कहीं राइट टू लिवलीहुड आमर जीविका थे जीवन रही जीविका जार ना तेणु से लिवलीहुड टा बड़ प्रोब्लेम तेणु आमर ये जो मुझे आप 48 मसीहा डिसेम्बर 10 तारीख रही है तेणु ये हूँ तार कौन सब ऑब्जेक्टिव थला तार गुरुत्व कौन थला आउ एबे गोटे बड़ कथा हूँ जे आमर जो यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स ताको सब विभिन्न देश सब विरोध कहीं कहते ये सब गोटा पाश्चात्य दृष्टिभंगी या बर्तन जमती से अनुसार आमर कहीं बर्तन हम तेणु आ गोटे आम मुसलमान मानकर यूनाइटेड इस्लामिक डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स कर रखु से जो यूडीएचआर कहते यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स से खाली आ गए आई मिसाई यूनिवर्सल इस्लामिक डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स कहते ह्यूमन राइट्स टा गोटे कल्चरल रिलेटिव टर्म कल्चरल रिलेटिव कौन ना गोटे आपेक्षिक आपेक्षिक संस्कृति कौन आपण मैंने देखिए आम ओडिशार भी बालेश्वर आड़े जो पर्व पालन करती पश्चिम ओडिशार देखिए संबलपुर से ही पर्व पालन हुए कहीं ना ता भर गोटे कल्चरल गैप रोच बिहार गोटे कौन तक सूर्य सट पूजा करते आम से ना ये आम ओडिशार जो बिहार लोक मैंने अच्छा से सब जा नदीकूल से सट पूजा सूर्य पूजा कर तेणु ये जो कल्चरल रिलेटिविज्म ये यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स की विरोध कर कल्चरल रिलेटिव कौन ना कल्चर वैरीज फ्रॉम नेशन टू नेशन सो व्हाई देयर शुड बी यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स जे ये जो सार्वजनीन कहले आपण माने देखंतु सब लोक माछ खाया को भल पाते तेणु आम 200 लोक जब डाकिया 10-20 लोक निरामिष थे वेजिटेरियन थे आम कहीं जाना 200 लोक आमिष खाइबे ना तेणु वी कैन नॉट डिसाइड फॉर एवरीवन तेणु यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स जो आम आफ्रिका है एशिया है सब कंप्लेन करे एशियन परस्पेक्टिव निहाई एशियार दृष्टिभंगी टी आधे ना आपण मैंने देखिए आमर जो आम गणतंत्र करे अमेरिका भी गणतंत्र अच्छे गणतंत्र आम गणतंत्र बहुत डिफरेन्स अच्छे कहीं आमर आपण मैंने देखते बहुत इकोनोमिक इनइक्वालिटी अच्छी आपण जेकोसी देश देखु धनी आ गरीब भर जो तारतम्य अच्छी वाइड डिस्पैरिटी बिटवीन रिच एंड पुअर सच ए वाइड डिस्पैरिटी नॉट फाउंड एनीवेयर इन द वर्ल्ड आपण जो देश देखु आमर सच ए मैसिव पीपल मैसिव पॉपुलेशन 130 कोटी लोक आम तो कहते 1.3 बिलियन 1 बिलियन इज 100 करोर आमेरिकार लोक संख्या 33 कोटी आमर 130 कोटी किंतु देखते आम करोना मुकबल आम आगे कहीं आक्रांत संख्या 7 लक्ष मरी सारे 30 हजार आमर खाली आक्रांत तो होती 13 हजार ना 420 ना 452 को देख तेणु ये जो कल्चरल परस्पेक्टिव सब आपने गणमाध्यम देखु चर्चा हो आमेरिकार अर्थनीति गुरुत्व दौर ये भी मुझे ह्यूमन राइट्स रोच ये जो अमेरिका जो 37 हजार लोक मले ह्यूमन राइट्स जब ह्यूमन न रे से राइट्स क्या पाई रही आम रही तो राइट्स ना राइट्स मैंने अधिकार अधिकार कौन ना मुझे साधारण भाव में आम अधिकार कहले राइट्स आर रिजनेबल क्लेम्स ऑफ द इंडिविजुअल रिकॉग्नाइज्ड बाय द स्टेट राष्ट्र उपरे आमर जो युक्तियुक्त अधिकार रहुचि कौन युक्तियुक्त अधिकार आपण मानकर पाठ पढ़े स्कूल खोला हम
स्कूल खोला हो टीचर रही ब्लैक बोर्ड रही है चॉक डस्टर रही है बाउंडरी वाल हम स्कूल घर हम तेणु आपणकर ह्यूमन राइट्स रो मुख्य उद्देश्य होती ह्यूमन लाइफ जदि ह्यूमन लाइफ ना राइट्स कौट आसो आम बचा तो अधिकार उपभोग करा कि स्लोगान दवा कि क्या विरुद्ध आम जा सरकार को मागिया मुझे आम कहे राइट्स कौन राइट्स आर रिजनेबल क्लेम्स ऑफ द इंडिविजुअल रिकॉग्नाइज्ड इन द स्टेट आमको राष्ट्र खाद्य वस्त्र बासगृह बेसिक नीड्स सब देदेव तार अर्थ नुह आम कह हेलिकॉप्टर उड़ी दैट इज नॉट ए रिजनेबल क्लेम एटा जुक्तियुक्त दाबी नुह राष्ट्र मो पारे खाया को नथले प्रत्येक लोक बेसिक नीड्स मुझे आपको बेसिक नीड्स कहती बेसिक नीड्स द डेफिनेशन ऑफ बेसिक नीड्स ऑल्सो चेंजेस कहीं आम जो आगे कहते रोटी कपड़ा मकान बा फूड क्लोथिंग एंड शेल्टर ना आम खाली से ना आम गोटे खाया पोशाक पिंधिया गोटे उपरे छात ना से पिला पढ़ से पिलार स्वास्थ्य दरकार वी नीड एजुकेशन वी नीड हेल्थ वी नीड कनेक्टिविटी आमर ये आपण मानक ये टेक्नोलोजी आमको आपत जोड़ी मुझे आप सब आमको जोड़ू किए टेक्नोलोजी तेनाली राष्ट्र व्यवस्था करा पड़ो स्टेट हाज टू राष्ट्र उपर जो सैटेलाइट पठाई तेणु आम कम्युनिकेशन भल हो ना कोड़े वर्ष पूर्व एक गुड़ा हो पार ना तेणु ये जो कनेक्टिविटी स्टेट प्रोवाइड कर आम भी वी नीड गुड एनवायरमेंट आपण मैंने देखिए ये जो लॉकडाउन पीरियड होते परेश किसी पर सुधरी गला कहीं गाड़ी आगुरी मन इच्छा गाड़ी चलूला एवं देखा गंगा और यमुना नदी भी किसी परसेंट स्वच्छ हो गला कहीं बड़ बड़ कारखाना कल कारखाना जो सब बर्ज्य वस्तु आसिक नदी में मिशुला से पा आसुनी तेणु पा भी स्वच्छ हो गला एवर्ष मु कौन हम कि ना कही हूनी एवर देखिए आप बर्षा मत जान भल हम कहीं परेश बाहरी दिल्ली जो लिखते आम दिल्ली आकाशे जी तारा ना बहुत तारा देखीपुर वी आर एबल टू सी मोर स्टार्स इन स्काय अफ दिल्ली कहीं धूआ थी धूआ ना समस्त घर भितर रे गाड़ी चलूनी बहुत कम चलुच तेणु आमर ये परेश भल हो तेणु वी नीड अल्सो गुड एनवायरमेंट आमर राइट टू पीस खाली ये ना आम गोटे शांति रहा गोटे अधिकार राइट टू पीस राइट टू डेवलपमेंट राइट टू कल्चर ये सब नुआ नुआ जिन सब आस तेणु ये आमर द्वितीय विषय मुझे कहली जो कल्चराल डिफरेन्स अच्छी खाली कल्चराल डिफरेन्स ना आम गोटे ईस्ट एशिया जो आसे से माने यूनिवर्सल नो देयर आर कल्चरल रिलेटिव्स आमे जो पर्व पाळते काश्मीर रे सेही पर्व पाळनी आमे जहा खाउते केरल लोक से खाउ नांती आमर भात आपण मारे ओडिसा रे भात होत आमर स्टाफुल डाइट पंजाब रे लोक भात खाइबिन तांगर रोटी खाइबिन कारण तांगर सेटा एरिया स्पेसिफिक तो सेमती से माने कोनती जो आमर ह्यूमन राइट्स टा यूनिवर्सल नो देयर आर कल्चरल रिलेटिविटी तापरे इडियोलॉजिकल डिफरेंस आमर जे पाश्चात्य राष्ट्र अनुसार देखिए किसी दार्शनिक विरोध कर तेणु आमर जो कहली आपड़ी पुरुष लोक कम कर स्त्री लोक आप पचारे देखिए स्त्री लोक मान कम मजुरी दौर जदि पुह पा शहे कोड़े दिया तो स्त्री लोक मान शहे दौते कहीं आप देखिए कम एम बेस कर तेनालीर लेबर स्टाणार्ड कराई सरकार भी आम गोटे करती मिनिमम वेजेस आक्ट ये सरकार जो करेंगे ताठ कम्रे मजूरी दिज्व ना कहीं देखिए समय अनुसार सब जिनस रेट पटा बढ़ुची तेणु जड़े रही तार जी मिनिमम जिनस दरकार तार गोटे से सरकार गोटे मिनिमम वेज फिक्स कर ताठ जदि कम दे इट इज नीड
to some sort of exploitation. Exploitation means शोषण. मो घर जने काम कला मु तो 200 दबा कथा ताको जदी मु 100 टका दउची ताने ही इज एक्सप्लॉइटेड बाय मी मु ताको 100 टका 200 टका रे काम कली ताको 100 टका देली दिस इज सम सॉर्ट ऑफ एक्सप्लॉइटेशन तनो एई जो जोटी एक्सप्लॉइटेशन रहिबो जोटी एक्सप्लॉइटेशन इज इन ह्यूमन नेचर त 200 टका रे काम कला मु ताको जो 100 टका देकी 100 टका रखिली एटा अमानविक इट इज इन ह्यूमन इन नेचर तनो हमर ह्यूमन राइट्स होची टू रिस्टोर ह्यूमन डिग्निटी एटा तेणु ये कथा गलापर आम एवं बड़ कथा यो ह्यूमन राइट्स पाई विभिन्न प्रकार एनजीओ मैंने काम कर एनजीओ मैंने फुलफर्म हूँ नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन आपण मान विभिन्न प्रकार संस्था अच्छी आमर ये सब फुलवाणी में देखी छोट पा मानू आम देखिए माल न्यूट्रिशन मान कुपोषण आम जदि सफिसीयंट न्यूट्रिशन पाने तमर ठीक अभिवृद्धि हम ठीक ग्रोथ हम जो छोट पिलार गोटा बड़ पेट बाहर थी कहीं सी खाली आम आपर जो खाद्य द्रव्य अच्छे देखो आम सब खाद्य द्रव्य बालान्स फुल आम गोटे संतुलित खाद्य कह रम खाद्य कार्बोहाइड्रेट रोटीन रैट रपणकर मिनेराल्स वाटर र ये सब जदि न रहा माल नोरीश गोटा छोट पिलार ठीक विकास हो पार तेणु ये जो आम सब कुपोषण अच्छी तेनाली पचारे आम गोटे पिला छोट पिला छतुआ दिखाई छतुआ पेस्ता बादाम दिखाई बादाम दिखाई सब विभिन्न प्रकार न्यूट्रिश फुड दिखाई गोटा छोट पिला जी जी न्यूट्रिश फुड निड करके न दौचे कि इट इज इनह्यूमन इन नेचर आपण मैंने देखिए आमर जो सब कहली पॉवर्टी गोटे बड़ चैलेंज फॉर ह्यूमन राइट्स आपणकर जो मैंने सब भारत में गुड़ाए जिनस डिटरमाइंड ऑन द बेसिस ऑफ बर्थ जन्म अनुसार गुड़ाए कथा डिसाइड होदि जे गरीब परिवार जन्म है से पढ़ी पार्वनी तापर आ गोटे आपण मैंने मन रखु आम गोटे पढ़ा हुए विशेष सर्कल ऑफ पॉवर्टी दारिद्र्यर विषबलय दारिद्र्यर विषबलय कौन ना जो देखिए से दरिद्र भितर ही रही देखिए सब जो सब कम डेवलपमेंट अच्छे से कम वर्ष बाहर 17-18 वर्ष बाहर हम बेस पिला करेंगे से पिला पाठ पढ़वे सी जाए कौटी जरी गोटा कौट ये कै ये सब होकर खराब सांग सारे मिसे छोट बलू पुड़िया खाइबे पनीर खाइबे सी आउ दारिद्र्य भितर मुकुल पारे ना ये जो दारिद्र्य भितर मुकुल पारे आम कौचे भिशियस दारिद्र डेवलपमेंट विकास ऐतिहासिक स्तर में आप दृष्टिभंगी देखुं सीटा हूँ गोटे बड़ कथा आटीट्यूडिनल चेंज यू आप जीवन प्रति आभिमुख्यटा हूँ सब गोटे बड़ कथा आभिमुख्यटा मुझे कहती ये ऑनलाइन क्लास विषय कि जान नी सार मत फोन कले मु हाँ मारली हाँ माई मुझे कम न जानी आगे हाँ मार दिए कहीं आई एम भेरी पॉजिटिव एंड ऑप्टिमिस्टिक आम सब विभिन्न कठिन परिस्थित सामना करे मन रख ऑलवेज फेस द चैलेंजेस जीवन रे विभिन्न प्रकार आम जो आह्वान आसूची कोरोना को देखिक डरी जावा बहुत जगह लिखुच कोरोना को डरना आउ कई दिन कोरोना छाड़ कर पल मन रख ये गोटा कला बादल जदि आसी ये सबुदिन रही आम कोरोना को हरैया मनुष्य सभ्यता जितब एबे कई दिन से कोरोना राजनीति करी पारे किंतु मनर जेहेतु मनीष मुझे मनीष भितर बुद्धि बेक दिव्य ज्ञान अच्छी से भितर आम सब कहली तेणु एव्रीवेयर वी आर रिलेटेड टू ह्यूमन राइट्स तेणु That is why human rights are very important.
एनजीओ सेक्टर माने एनजीओ माने नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन कहीं ना आमर सब जिन सरकार करें ना आपण मैंने मन रखते आम इकोनोमिक्स रोटा बड़ प्रोब्लेम पढ़ा हुए इकोनोमिक्स रड़ प्रोब्लेम कौन ना स्कैर्स रिसोर्सेस एंड अनलिमिटेड वांट्स आम पाखे मात्र 100 टंका अच्छी किंतु आम कौन करुचे ना आमर तादरे बहुत जिनस दरकार बही किणिया पैंट सार्ट किणिया तादरे मोबाइल पर पैसा पड़ो एत जिन आम पाखे ना तेणु सरकार आक्टिविटी की एनजीओ माने सप्लीमेंट करते नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन सरकार भी सब काम करें आपण मैंने मन रखते कहीं आमर जो मॉडर्न वेलफेयर स्टेट रे जो आमर आप मन रखते सब आधुनिक राष्ट्र को आम जनमंगल राष्ट्र कहते जनमंगल राष्ट्र कौन आमर तार वेलफेयर स्टेट रे कहते राष्ट्र जन्म रु मृत्यु पर्यटन काम करते ना ना एवं कहते मृत्यु ना भ्रूण संचार हवा ठारू फ्रम ओम टू टम माँ पेटर थी जिते गर्भवती महिला को आम सरकार तरफ जो सब फोलिक एसीड दिहित टिटानस इंजेक्शन दिहित तेणु कत जन कहले राष्ट्र पिला जन्म हवा पूर्व भी कम कर राष्ट्रपाई मान नागरिक तेणु ये जो बार्थ रू डेथ ओम टू टम जानतु प्रति वर्ष भारत में दुई कोटी पिला जन्म हो प्रति खाली पचास जन को गोटे टीचर पढ़े केत टीचर आम दरकार से संबल आम कौन सरकार ना आपण मैंने देखिए जो किए जब पढ़ी प्लस टू आमर पॉलिटिकल साइंस डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट पॉलिसी अच्छी से जो राष्ट्रीय निर्देशमूलक नीति राष्ट्र यही काम सब कर आम पाखे से संबल ना कर तेणु जो संबल स्वल्पता ताकू आम कौटी क्या अग्राधिकार दे मन रख आमर यू हाव गिवन प्रायोरीटी टू योर एजुकेशन आपण मैंने आज आपणकर दुई घंटा समय काउनसेलिंग अग्राधिकार देखते यू हाव पुट प्रायोरीटी फर दैट जो सार कौन कह देखिए जानने शुणिया तेणु यू हाव गिवन प्रायोरीटी फर टू आवर्स ये जो दुई घंटा अधिकार देले ना आप कौन काम था घरे बस टेलीविजन देखी पारी था माँ को हेल्प कर पारी था तो लॉकडाउन को बाहर बुली पारे नहीं अलग कथा किंतु यू गिव प्रायोरिटी टू एजुकेशन यू गिव प्रायोरिटी टू काउंसलिंग जे ऑनलाइन क्लास जो आम इग्नो अरेंज कर शुणा तेणु ये जो प्रायोरिटी देले तेणु आमर एनजीओ बा नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन ये सब विभिन्न काम आमको सप्लीमेंट करती सरकार काम को क्या सरकार सब करें मुझे कहती सिविल और पॉलिटिकल राइट्स आमर तीन नंबर चैप्टर आमर प्रथम चैप्टर था ह्यूमन राइट्स इंट्रोडक्शन ह्यूमन राइट्स मीनिंग डेवलपमेंट इंटरनेशनल कंसर्न सब कहली आपको कमी सब विवर्तन होता तापर आमर जो कल्चरल रिलेटिव संस्कृति अनुसार कमी अलग अलग होती गोटे बड़ गुरुत्वपूर्ण कथा मुझे तुमको कही आपँक जो कहली सिविल और पॉलिटिकल राइट्स कहते फर्स्ट जनरेशन राइट सिविल राइट्स ही कहते सामाजिक अधिकार पॉलिटिकल राइट्स को कहते राजनैतिक अधिकार सिविल राइट्स मुझे राइट टू लाइफ राइट टू लिबर्टी आमर जॉन लॉक जड़े थे लिबराल फिलोसोफर फादर ऑफ लिबरालिज्म बिलीव कहे उदारवादर जनक सी कही कौन ना पावर ऑफ द स्टेट शुड बी लिमिटेड राष्ट्र क्षमता को आम सीमित करिया कहीं राष्ट्र जो निरंकुश क्षमता निरंकुश क्षमता रही कौन हम ना मनमुखी शासन हम आम इंग्लीश रे कहू आर्बिट्ररी रूल रही कौन हम ना तेणु आमर जो एम सरकार सब कटका करमें कम थे दसटा एगारटा भितर पर किणिकी पुणी घर भितर सब रमती सरकार को भी सब विभिन्न प्रकार कटका करा से कटका कौन ना आम अधिकार सरकार गोटे कटका आम जीवन सरकार गोटे कटका आमर एवं मन रखु उड़ाजहाज चलनी ट्रेन जोजोग ना बस चलुनि पेट्रोल डीजेल किसी बिक्री हो सरकार राजस्व कौट आसु सरकार बेस गुरुत्व क्या
मनुष्य जीवन को आम आप देखिए जो आम प्रधानमंत्री हूँ मुख्यमंत्री हूँ कहले जो प्रधानमंत्री प्रथम एक दिन करते पुणी उन्नीस दिन कर 40 दिन लॉकडाउन एवं एप्रिल 30 जगह ओडिशा सरकार लॉकडाउन गाड़ी चलोनि पेट्रोल आप साइकिल नहीं पाखे साइकिल कौट मनमुख आमर मुझे कहती तेणु आमर जीवन हूँ सरकार कटकणा कौन ना सरकार मनमुखी लोक मारी पारे ना मुझे चीन कथ कहीं कहूँ आप मन रखता गोटे 1989 मसीह 1989 रे चीन रोटे टीनामेन स्क्वायर ठारे 10,000 यूनिवर्सिटी स्टूडेंट आंदोलन करुथले फॉर डेमोक्रेटिक राइट्स कहीं ये पिला माने टिके जुवका अवस्था रे तांको भीतर गोटे आदर्शबोध बेसी थाय कौन कौटी परिवर्तन होची से माने सब करुथंत तेणु तांको विरुद्ध रे आपण माने मन रखतांतु एटा ग्रॉस वायोलेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स 10,000 पिलांकु चीन सरकार मारी देथले मन रख आमर 10,000 पिला नाही सरकार भी गोटे पिला को बाड़े पारे ना आप स्कूल रे बाड़े पारे बोली सब कहु तेणु ये जो 1989 टीनामेन स्क्वायर रे चीन सरकार 10,000 पिला गुड़ टैंक चल मारिदे तेणु ग्रॉस वायोलेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स आमर आपको जो सिविल राइट्स कहली जॉन लॉक ताको आम थियोरी पर नेचुरल राइट्स प्रोवाइड करते राइट टू लाइफ लिबर्टी प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी इज ऑल्सो सैक्रेड इंस्टीट्यूशन आपण माने जो संपत्ति रखी मु छड़े आनी आपण घरटा नहीं जीवी ना मुझे करी पारि ना बिकज यू इट इज हार्ड ईयर कठिन परिश्रम कर रखते आम कहे से कोठाघर रहा कहीं से परिश्रम कर कोठा करमर किसी लोक अलसुआ हे आमर खाली कह आम सरकार दौ तमें कौट समे सुविधा मिल तेणु आमको सब भगवान विभिन्न जिनस उड प्रस्पर उड डेभलप आवर ह्यूमन पोटेनसीआल आम भितर मनीषर मनीषर कि गुटा मनीषर शक्ति सब असीमित मनीषर ससीम शक्ति नुह मनीष भितर गोटे आम भितर जी पोटेनसीआल अच्छी आपण मैंने खाली जदि कहली जदि प्रोब्लेम को फेस कले यू विल ग्रो स्ट्रंगर आमर एवं सब गोटाए आनालीसीस होती सोट आनालीसीस कहते कंपिटेटिव परीक्षा आपण मैंने सब विभिन्न देवे सोट कौन स्ट्रेंथ वी शुड नो आर स्ट्रेंथ मोर कौन शक्ति मुझे जाना कथा वीकनेस मो भितर कौन दुर्बलता अच्छी मुझे जाना कथा अपॉर्चुनिटी मोप कौन सुजोग आपण मानक दु घंटा शुणाप गोटे सुजोग मिली आधघंटा पर आम लिंक कटिजी ना मुझे ना आप शुणीपर तेणु आपण मानक जो सुजोग सब मिलूँ दैट इज अपॉर्चुनिटी थ्रेट मानने विपद तेणु आम विपद मुझे कहती जे डरला से बचीब आम जब बाहर बुलिया तेणु सब सिविल राइट्स बड़ कथा तादर गोटे अच्छे देख दू इंटरनेशनल कन्वेंशन व्हाइट ब्लैक डिस्क्रिमिनेशन थिला अमेरिका भी ब्लैक पीपल 1965 मसीह भोट देले तापर मुझे तो कही 66 रे सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स इकोनॉमिक आ गोटे अच्छी कन्वेंशन एलिमिनेशन ऑल फॉर्म्स ऑफ डिस्क्रिमिनेशन अगेंस्ट वुमेन एटा मुझे 37 पेज टाइम बही थी आप देखिए 37 पेज ताको आम कहते सेडा कन्वेंशन ऑफ एलिमिनेशन ऑल डिस्क्रिमिनेशन अगेंस्ट वुमेन महिला मान विरुद्ध कौन बाछ विचार करा पाए ना वी शुड नॉट डिस्क्रिमिनेट ऑन द बेसिस ऑफ जेंडर आपण मैंने देखिए आम समाज में झील मान बेस कटक झील मैंने रात बाहर को बाहर निछाटिया तू जापरुनु तेणु यही जो सब झील मानक विभिन्न प्रकार कटक कराई आमर गांधीजी कही भारत कौ दिन स्वाधीनता है जापर ना जो दिन रात 12 झीटा एक जापर ताल भारत स्वाधीनता ना मुझे मान कह जावाक आपण मैंने परिस्थित सब बड़ कथा तेणु आमर सामाजिक परिस्थिति अनुसार चलिए ये कौन कहला बड़ कथा नुह
मु कोन कहि देबी नै मु पछरे तमर न थेबी बड़ बड़ कथा कया सहज ताकु पालीबाटा होची बड़ कष्ट तेणु मनुष्य मानक महिला मानक कौट प्रकार विरुद्ध भेदभाव कद कि देखिए आमर झील पु भाई पु मान जो सुविधा दि झी मान दि हाँ झी मान विभिन्न प्रकार सब कटका कराप कन्वेनसन एग्नेस टर्चर एंड अदर क्रुएल एंड इनह्यूमन एंड डिग्रेडिंग ट्रीटमेंट और पनीशमेंट क्रुएल मान जो निर्दय भाव धर आम जहाँ क्या कौटा जोर बाड़े कह गोरु भाया पिटिले ना आमे सेमती करि परियानि तनो देखिबा हमर जो कैपिटल पनिशमेंट बा कॉर्पोरल पनिशमेंट सरकार उठैछन्ती कोथुन नै हमर टीचर माने रागीगिरी बाड़िया दरकार नै काहेकि ना आगे पिलांकु पाठरे माने तांकुर पाठरे मनोजोगी करिया पई हमकु तांकु भल पायाकु पड़िबो शिक्षक जदिरा छात्र शिक्षक भल पाइला से ऑटोमेटिक भलर मन देई पड़िबो आगे डरे धमके बाड़े ताको मारी एगुड़ा सब बड़ कथा नु तेणु आमर मान आप मन रखत शिक्षक मैंने आखट करेंगे अर्थ नुह पिटे ये आम सब विभिन्न प्रकार पा जो पढ़ाया से जो क्रुएल इनह्यूमान डिग्रेडिंग आम एम ट्रिटमेंट केपरिया ना तेणु आम पुणी अच्छी कन्वेनसन राइट्स ऑफ चाइल्ड तापर आपण मैंने कहली माइग्रेंट वर्कर कौन ना जो मैंने बाहर जाए काम करती आमर तो देखिए आमेरिकार 25% भारत लोक नासा जो महाकाश गवेषणा हूँ बड़ हेल्थ सेक्टर आम बेस कम कर तेणु ये जो सिविल आ पॉलिटिकल राइट्स रे एगुड़ा सब मुझे कही सिविल तार पॉलिटिकल राइट्स सब कहली युवा सब तार सब ये जो विभिन्न प्रोटोकॉल अच्छी तापर आ गोटे कथा जो आम ह्यूमन राइट्स दबाटा बड़ कथा नुह आपण मान को जमी आम जी कहलु आपण मैंने केते बुझुचंती बा केते मन रखुचंती बा ताको केमती एक्सप्रेस करिवे सबुठ बड़ कथा हला आम तो आपण मान बाट बछे दो गाइड भलिया दि घंटाटा बड़ कथा नुह किंतु यू शुड गो थ्रू द बुक्स आपण जो बही मिली से बही गिरा पढ़े आपंकर जो परीक्षा हम तादरे हाउ डू एक्सप्रेस आपन जदि किसी कथा फंडामेंटल बा मौलिक कथा को जानिचंती ताले यू कैन एक्सप्रेस इन द एग्जामिनेशन सेमती आमर खाली कहिदवाटा बड़ कथा नुह आमर जो अधिकार दियाला ह्यूमन राइट्स देखाला ह्यूमन यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स इंटरनेशनल कोवेनेंट्स फॉर सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स इंटरनेशनल कोवेनेंट्स ऑन सोशल इकोनॉमिक एंड कल्चरल राइट्स विभिन्न राइट्स अच्छे तापाई आमर मेकानिजम कौन कराई कौटी से हूँ कि ना आम सब आपने आमर भारत सरकार सरकार गोटे ह्यूमन राइट्स कमिशन अच्छे ओडिशा ह्यूमन राइट्स कमिशन अच्छी जातीय स्तर में केन्द्र सरकार नेशनल ह्यूमन राइट्स कमिशन भी अच्छे सब राष्ट्र तेणु कौटी मानव अधिकार उल्लंघन हो सेटा को ये ह्यूमन राइट्स कमिशन स्टडी कर महिला कमिशन है आम पार्लियामेंट बा सब राज्य गोटे महिला कमिशन कराई कहीं देखिए आप महिला मैंने सब बेस जिनसे बाहर पर शाशुघर से कह जौतुक आने गोटे स्वामी कौटी तक हईरा करोटी शाशु शशुर हईरा करोटे नणंद दिवर हईरा कर तेणु आपाई गोटे महिला कमिशन कराई सेमती ह्यूमन राइट्स प्रति राष्ट्र में मेकानिजम अच्छी कौन ह्यूमन राइट्स कमिशन नेशनल ह्यूमन राइट्स कमिशन स्टेट ह्यूमन राइट्स कमिशन एगो सब अच्छी कौन ना आमर जो ह्यूमन राइट्स आम जो सब आपली तार तापाई कौन सब सरकार कौन सब व्यवस्था होपर के सब कम्प्लेन फम्प्लेन कराव लास्टा आमर अच्छी चार नंबर चैप्टर इकोनॉमिक सोशल एंड कल्चरल राइट्स मुझे फर्स्ट जनरेशन लाइफ हूँ कौन ना सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स सिविल राइट तो कहली राइट टू लाइफ राइट टू लिबर्टी राइट टू प्रॉपर्टी राइट टू फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन राइट टू राइट बा सामाजिक अधिकार प्रथम जो कहली मैग्ना कार्टा रे आपणकर जो सब सिविल राइट्स दिया 1215 राजा जॉन इंग्लैंड राजा कहीं अच्छा
he has changed according to time. Apnakar dinosaur nahi. Kahin ki nahi. Dinosaur paribartita paristhiti re khapa khuai chali parla nahi. Tenu ame jodi paribartita paristhiti re khapa khuai chali pariba nahi, tahale we will perish in competition. Ebe apan mane rakhantu ame gota modern period re kon hauche na ame gota competitive world re rahuche. पूरा प्रतिद्वंदिता मूलक परिस्थिति रे आम रहउछ तेणु आमे आमको निजक आमर एफिसीयंसी बे दक्षता बढ़ाया को पड़ो आम जदि आम दक्षता न बढ़ाई पारिया तेणु आमर जो इकोनोमिक राइट्स मु कहथली राइट टू वर्क जणे खाली बंचिबो केमथि ताको गोटे जीविका दरकार ताको लिवलीहुड दरकार गोटे जीविका जदि आम जब न करिया बा आम कौटी जदि आम कौटी धंदा किसी न करि पारिबा बा कौटी एंगेजमेंट न होबा ताले हमको हाउ विल गेट अ ब्रेड ब्रेड एंड बटर आमर जो डेली खाइया पई भात दरकार ये दरकार सीटा आसीबो कोठु तणु सीटा होती राइट टू वर्क आमर समस्त काम करिकार अधिकार अछि तणु आमर सेना समस्त को राइट टू वोट आमे समस्त को दे दैथि 1900 स्वाधीनता परे परे आमे समस्त को दे दैथे कोन वोट अधिकार किंतु समस्त को काम अधिकार दिया नै देखियो आप कहली आमर जो मैंने सब क्वालिफाइड पिला तो मैंने सब ठीक तांकर जो मान जॉब पाना जॉब न पाइले कौन हम बाहर जाठी कम कर माइग्रेंट वर्कर कहते हैं माइग्रेंट वर्कर प्रोब्लेम होणु आम जो राइट टू वर्क राइट टू एडिक्वेट वेजेस राइट टू लीजर खाली आपड़ खाली राइट टू वर्क ना वर्क भी आम आवार स्थिर होती You will work for 8 hours. Then it देखे आपन बड़ा बड़ा कंपनी रे तंगर सब बोनस भी दिया हुए कंपनी जो लाभ हुए तंगर बोनस दिया हुए तेणु तंगर लीजर माने से 8 घंटा काम कला परे से ही नीड्स एंटरटेनमेंट बड़ा बड़ा कंपनी रे देखे आपन पुलिस माने जो बाराकर अछंदी जे सिनेमा चलिबो से माने गाड़ी रे नै बाजार बुलिबे नले काम करि परिबेनी सेटा होची राइट टू वर्क राइट टू एडिक्वेट वेज राइट टू लीजर एर सब इकोनोमिक राइट्स सोशल राइट्स आमर कौन ना आमर सोशल राइट्स माने यू आर फ्री टू परस्यूर एजुकेशन आपण माने कौन पाठ पढ़े तापर लाइफ पार्टनर भी यू हैव टू राइट टू फैमिली आमर परिवार गठन करिया सेटा भी आमर सोशल राइट्स कल्चरल राइट्स रे मु कहली आमर जो सब कल्चरल हेरिटेज अछि जो सब आम सांस्कृतिक विविधता अच्छी मुझे आपण मानक आमर पुरी कोणार्क मीनाक्षी मंदिर ताजमहल आम सब जो अच्छी निजर कल्चरल हेरिटेज वी हैव टू प्रिजर्व आवर कल्चर आउ प्रति कम्युनिटी कल्चर टा अलग दैट इज व्हाई एव्री जो कहते आपको इंटरनेशनल कोवेनेंट्स ऑन सोशल इकोनॉमिक सोशल एंड कल्चरल राइट्स तेणु आमको भी सब सांस्कृतिक अधिकार दि जाए सांस्कृतिक अधिकार कौन ना द वे वी लिव दैट इज आवर कल्चर आम जमी बचुचे से अधिकार तेणु आमर ये इकोनॉमिक सोशल कल्चरल राइट्स यहाँ हूँ आम आम कहते सेकेंड जनरेशन ऑफ राइट्स आपण मैंने देखिकी सब बहटे आप पढ़े आपण मान विभिन्न जो स्टडी सेंटर अच्छी सारे कथा आपण जो आमर आसाइनमेंटा हूँ आम कंपलसरी आपन टर्म एंड परीक्षा दे पास करेंगे किंतु आप आसाइनमेंटा सबमिट करेंगे स्टडी सेंटर कहीं आमर जो वेटेज दिखाई आपण मान काउनसेलिंगटा जमी आम करती आपणकर आसाइनमेंट आ असाइनमेंट गोटा किसी परसेंट मार्क वेटेज दिया 30% वेटेज आप लिखिक स्टडी सेन्टर सब नस पोस्ट पठे पारे निज निजर स्टडी सेन्टर को आप लिखिक असाइनमेंट क्वेश्चन जब पाई आपण मैंने टे पढ़ु आपर मु सार कहि आपण मान म्यूट खोले आपण जहाँ प्रोब्लेम अच्छी आप पचारे तापर हम टी इंटरेक्शन करिबा अनलोड करे हला अनलोड करे हेलो हां सर टी लंडन मन को से माने रिएक्शन सुनिया आई मीन
जो माने सब लर्नर अछंदी जार जहा पचारि सन से अनम्यूट करंदु समस्त को निजे अनम्यूट करिया पडियो 7500 निजे निजे अनम्यूट करंदु एंड जार जहा डिस इंटरेक्शन अछि करंदु लर्नर माने निजे निजे अनम्यूट करिकरी तापर क्वेश्चन कर क्लियर क्लियर ऑडियो क्लियर आस सर जो एनजीओ रे जो काम करछन्ति लोक माने छुआ मान दौना प्रॉपर काम से माने सेरा प्रॉब्लम रहो सरकार त कमिटि रेगुलेट करबे सेरा बडो प्रॉब्लम रहति से ताकु त हम पर ह्यूमन राइट्स रा आगु दिया जाउने ना सिटी उडे प्रॉब्लम हो जा सब वुमेन्स के जरुर बे हमकु मान को भी त वुमेन्स मान को भी सब ह्यूमन राइट्स आमे जहा पाएबा कथा त हमकु भी दिया जाउने नहीं जहा अपन जॉइन कर सेरा बडो कथा अपन पर सेरा सब मिलिया कथा आ उडे कथा मैडम अपन कहबे अपन को सरकार सब विभिन्न काम करो जो कहली जो सब वेस्टेड इंटरेस्ट अच्छी किसी लोक जो समाज परिवर्तन को विरोध करते चाहती सांगे सांगे किसी परिवर्तन घटू तेणु जो वेस्टेड इंटरेस्ट जो मैंने रही है सब ऑब्स्ट्रक्ट करती आमर समाज सब बेनिफिट आपण मान महिला है शिशु है आडिक्वेट अधिकार दि जाऊनि आपणकर तो माने ग्रो साबियुज होची महिला मानकर अधिकार ग्रो जानो इतिपाई महिला माने तांका पई सब जहा जहा स्कीम अछि तनो तांकर प्रथम कथा हो जे जे माने टिके पाठ पढिकरी सतन टिके हो न रहिले त माने तांका अधिकारटा सब्यस्त करि परिबे नाही आमर अधिकार सब्यस्त करने शिक्षा हूँ गोटे मध्यम तेना दे सुड लर्न फास्ट दे सुड हम दर एजुकेशन जदि आम एजुकेशन टा नाई कौन हम ना आप गतानुगतिक धारा अच्छी सीटा चलिए गतानुगतिक धारा है आम समाज में जो जिस गुड़ा चैलेंज तेणु जाओ आप जो कथा उठेले मुझे धन्यवाद दौर भारी खुशी लगुच कथा उठे तेणु झील मान को पाठ पढ़ा पड़ो निज निज अधिकार कहती शोजे उठे किए तेणु आपण मैंने आम अधिकार को निजे निजे सब्यस्त करा पड़ो आउ कई आमको अलग लोक नाजे से आमको तेणु आम अधिकार को आम निजे महिला मान को शिक्षा हासिल करा पड़ो तो मैंने मेन स्ट्रीम के आसा पड़ो आमर कि कराई पंचायत राज व्यवस्था आम जो एक महिला मान दिखाई तार सब बड़ कथा आपने जानतु फेमिनिज्म स्टडी आसला मैडम शुणी नारीवाद तार बड़ शक्ति आम पैट्रियार्की पुरुषतंत्र यो आप देखा जा 70% कम स्त्री लोक मैं करते 30% कम मात्र पुरुष करते किंतु सब जाक मालिकाना पुरुषों हाथ में अच्छे अन्य शत भाग मालिकाना पुरुषों हाथ में अच्छे तेनाली पुरुषतंत्र विरुद्ध स्वर उत्तोलन करा पड़ो गोटे लंग एंड आर्डो वाला हम तापाई आस्ते आस्ते सब समाज में परिवर्तन रिजर्वेशन आए बड़ कथा हो जाता मुझे भावुची जदि एक महिला राज्य विधानसभा संसद स्थान पाई जाते हैं आम समाज आ बड़ परिवर्तन आशा ये जो तृणमूल स्तर नहीं राज्य विधानसभा 147 रु जदि 50 जन महिला विधानसभा स्थान पाते आम संसद 800 रु 270 80 उभय लोकसभा राज्यसभा
प्रतिनिधित्व पाई आम समाज में जो जेंडर जस्टिस गोटे बड़ पदक्षेप हूँ म्यूट अनम्यूट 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 कर If regarding assignment also, if you want to know regarding this blog, what are discussed? Are there discussed? Because that day we are going to do. अपना अनम्यूट करने तो पता रहना। एनी क्वेश्चन किछ अधिकार जानिबार अछि कि सारा गोटु हमर एटा इंटरेक्शन प्रोग्राम यू ऑलवेज इंटरेक्ट विथ मी अनम्यूट करियो ग्राम हां पतरंतु अनम्यूट करिक पतरंतु प्रोग्राम काउंसलिंग क्लासेस And now I'm requesting to all the learners, please kindly communicate to our fellow students, so they will join for classes from tomorrow. So because your classes will conduct every day, 18 to 25th. So today is the first class. Tomorrow is the CHR 12. Okay, CHR 12 first block. Your Ramesh Pati will discuss. So kindly circulate among with your students. Okay. So I think check karunga sir chat ki jo chhe re chatting is bas ach chatting apan mane prashna pachari paribe kon kemti amara padha hala kon hala assignment bisare sir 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 chatting dekho sir chatting re pilla pachari question ced bisare chatting dekho sir sala setiki ced bisare korte chatting kor sir apan chatting dekho देखो सर गोटे मेसेज आइकन रे थिबो राइट कॉर्नर मेसेज आइकन देखो सर से डाउनलोड कर सर गोटे मेसेज आइकन दे छि आपन को स्क्रीन रो अपर राइट कॉर्नर रे सीईडीए विषय रे कोनो सर सीईडीए विषय रे को दिल पचा जों सर सर सीईडीए विषय रे सीईडीए ओ सेडा सेडा होछि कन्वेंशन एलिमिनेशन ऑल फॉर्म ऑफ डिस्क्रिमिनेशन अगेंस्ट वुमेन हमरो महिला मानको प्रति जो सब भेदभाव कराउछि समस्त प्रकार भेदभाव दूर करिया पई गोटाई हमर जो कराइता तक हमें सेडा कहते कन्वेंशन ऑफ एलिमिनेशन ऑफ ऑल फॉर्म ऑफ डिस्क्रिमिनेशन अगेंस्ट वुमेन 1979 रे कराइतला महिला मानको मु कहते आपन माने जानंतु वुमेन रे डिस्क्रिमिनेटेड इवन बिफोर बीइंग बोर्न ए माने जन्म हवा पूर्वरो भेदभाव रो शिकार होछ सभ्यतार आलोक देखा दि जाऊने जानवे जो लिंग परीक्षा कर कन्या भ्रूण हत्या कर फिमेल फोर्टिसाइड जो कहते गोटा झील जन्म हो तो जन्म हेल्ले डिस्क्रिमिनेट हम खाया देवी पाठ पढ़े अलग कथा कितु मूल रू पृथ्वी की अणा हो ना सी सभ्यतार आलोक देखा पूर्व से जो कन्या भ्रूण फिमेल फोर्टिसाइड हूँ मानने कहली इवन ए गर्ल फेस डिस्क्रिमिनेशन बिफोर बीइंग बिफोर हर पार्ट जन्म हवा पूर्व जन्म हेल्थ सभ्यत आलोक देखो पाठ पढ़ो कि न पढ़ो अलग कथा खाया देवे कि न देवे अलग कथा
किंतु जन्म हवा पूर्वरु से डिस्क्रिमिनेशन स्कूल खाले एटा नाही जेंडर डिस्क्रिमिनेशन थ्रू द वर्ल्ड 1979 मध्ये रे गोटे लिंटर मोर पठ व्हाट्सएप रे पठ जीवन साथी बाछी पार्टी कर शिक्षा हूँ गोटे बड़ जिन शिक्षा हूँ गोटे बड़ अस्त्र आम कौन कर दरकार आम सब पुरुष गोटा पुरुष तत्व विश्व मुंड भर तेणु आम को सब विश्व काढ़िया पड़ो आमे विश्व न पढ़ले आम भर जो नारी मान जो विभेद अच्छी आम से ना तेम आम भी कि रिगार्डिंग स्टडी मटेरियल व्हाट यू आर आस्किंग आपण माने समस्त को मु ईमेल रे सॉफ्ट कॉपी पठे दीची इवन दो जो व्हाट्सएप ग्रुप अछि मु से लिंक भी दे दीची आपण माने जो पण हार्ड कॉपी पाई नांदी ड्यू दिस पेंडेमिक सिचुएशन यू आर नॉट गेट द स्टडी मटेरियल काइंडली डाउनलोड द सॉफ्ट कॉपी मटेरियल्स आपण को ऑलरेडी ईमेल रे लिंक पठाई छि एंड एबे मध्ये मु व्हाट्सएप ग्रुप रे लिंक ता को दीची आपण सेटा को डाउनलोड करंतु काइंडली गो थ्रू विद द सॉफ्ट कॉपी एज लॉन्ग एज यू हैव नॉट गॉट योर स्टडी मटेरियल हियर विद अस सेथिर को आपण पढंतु नि जो ओके जो पद सबमिट पाइ नाथि सॉफ्ट कॉपी को डाउनलोड करी पढंतु आ जे किछ कर क्वेश्चन अछि पछेर थैंक यू सर हंगे इले रे पता रंजु Try to speak. What are the problem? Whatever you are facing with your regarding your program, your certificate course, please kindly free free to ask. आपण काउंसलिंग रे वैल्यू रहइबो हां अदरवाइज खाली सार कहिले देन इज नो मीनिंग यू शुड इंटरेक्ट एंड पार्टिसिपेट एग्जैक्टली चलो सर नाउ यू मैन नाउ द आई थिंक नो क्वेश्चन ऑफ द स्टूडेंट साइड आई थिंक आई मीन देयर इज नो फर्दर क्वेश्चन सो वी विल वाइंड अप द क्लास यस Okay, thank you very much. Once again, I welcome all of you. So your class is tomorrow on 10 o'clock in the regarding CHR 12. So kindly join more and more students for the CHR 12. Okay, the schedule is given in the your mail and also. Sir, who sir? Nirbhay sir, Patarant. Kindly go through with the schedule given by your WhatsApp and also mail. Okay. So according to that, kindly join with the class. Okay. So I think now we'll wind up the class. Thank you, sir. It's a nice interaction. It's a nice experience. And it is a first class we had started, but it's a very good, class. So thank you very much, sir.
So I'm just winding up, sir. I mean, last remarks from the Swami sir. I want to thank you because you take initiative to a lot of hard work. You took a demo on 16th. You are constantly connected with us. I would take all initiative for this wonderful program. I thank you, sir. Thank you very much, sir. Thank you. Recording, sir.